There is a request. I would like all of you to kindly switch off your mobile phones or put it on silent to maintain the decorum of the hall. Good evening, one and all. Honorable guest speaker, Dr. Rajendra Singh, Mr. M. Subramanian, retired IS officer, Professor Shalini Bharat, director, Tata Institute of Social Sciences, Professor Bino Paul, deputy director, Tata Institute of Social Sciences, Professor Bibin Jojo, Dean, School of Social Work, esteemed dignitaries, delegates, faculties, and students. On behalf of the Center for Community Organization and Development Practice, it's my privilege to welcome each one of you to the inaugural lecture of Sri M. Subramanian Endowment Lecture Series titled Life in Rural India. Before we introduce the esteemed members on the dais, I request Professor Bibin Jojo to welcome you all of this event. Professor Bibin Jojo is the Dean of the School of Social Work and a professor in the Center for Social Justice and Governance. His academic and field interest lies on tribal issues with respect to governance, land, forests, tribal policies, education, migration, communities, informal care, welfare systems, and participatory development. I request Professor Bibin Jojo, please come to the dais, sir. Good evening, everyone. This is indeed a wonderful evening for all of us. And on this event, especially, I invite Honorable Vice Chancellor, Director Professor Shalini Bharat, Sri M. Subramanian, IS retired, Dr. Rajendra Singh, Dr. Bino Paul, our Deputy Director. We are missing Professor Shahjahan, who should have been here, but unfortunately, he's in the hospital. Invited guests, colleagues, my dear scholars, and students. I take this opportunity to extend warm welcome to all our dignitaries on the dais and each one of you to this wonderful event in this evening. I especially thank my colleagues from Center for Community Organization and Development Practice and the students for planning and hosting and organizing this event. Friends, I come from a village in the eastern part of India, the state of Odisha. Of course, I have been living in Mumbai for the last 30 years. But when I look back my life, my whole young days and youth days of my life in my village, the flashback gives me the lush greenery, the water bodies, and the green fields in my village. You walk into the forest, depending on the season, you will get something or other to eat or pick up something to eat. You go to a pond, you have fun swimming, competing for swimming, who will reach the other faster to the other side, or you can catch some fish or shrimps. I go to the land and see the greenery, and you get food. You go to the kitchen garden, you can have brinjal, tomato, and all kinds of things, and pick up and have it. And so I sensed that there was some kind of life which was, well, fairly self-sufficient. But when I visit my village today, situation has changed. People hardly there interested in farming. Hardly there is water in the pond. Forest has disappeared. And so the large number of villages have gone towards the city or moving towards the city. And so it questions me, and I think we have been in our curriculum research and different debates, we have been questioning on that.
What is the reason for this change? Why people are migrating to the cities from the villages? And it disturbs, it pains when we hear the pain of people's dispossession. And so, we all know that life in rural India is very, very significant, very important. And Tata Institute of Social Sciences has been engaging on the lives of people in rural India or on the issues of rural India, either through our curriculum or in our research or in our FinAction projects. I remember Tata Institute of Social Sciences used to have one of our earliest field action projects in rural India was in Madhya Pradesh by Dr. Behram Mehta, who had started a field action project in the tribal area, tribal development. And then today we have many such engagements in the rural India, and we strongly believe and practice in all our engagements, the life in rural India is very, very important. People in rural India, their issues are very, very important. And in this context, this first public lecture on life in rural India is very, very significant, very important. And for all this, and this evening, especially, I thank Sri Mr. Subramanian for giving us an endowment to host public event like this, to have a public lecture on life in rural India. To be able to engage on the issues of life in rural India. So we on behalf of the Institute, on behalf of the Center for Community Organization Development Practice, School of Social Work, we are extremely thankful and we are grateful to Mr. Subramanian for this endowment. And for the first public lecture, it is in fact privilege, and we are very fortunate to have Dr. Rajendra Singh, who has wonderful work with regard to environment, water, and as you all know, that best known as Waterman of India. So we are very thankful, sir, for accepting our request and coming here for the first public lecture on life in rural India. I have been meeting him on and off in different occasions, and last we met, I was just talking to him. Last we met in December in one of these events, Social Work Congress, where the theme of the Congress was also very similar to the topic, the Green Social Work, and it was very, very interesting to listen to his journey and the stories. And I think we cannot have the most suitable person or the speaker for this evening, that too the first public lecture on life in rural India. Friends, this is a beginning. Rather, this is an addition on our journey, or in our journey of rural issues or rural development. And this is an additional cap, additional feather we are adding in our journey of in our engagements. And I think we all are proud and very happy that it is adding another feather. And we are very thankful for this endowment we have received from Mr. Subramanian, and so that we can have this engagement, this public lecture every year. I also thank all of you for taking your time, both online and offline, on this hall. And I'm sure this evening will be memorable and enriching listening, Dr. Rajendra Singh. And I'm sure he will inspire us
from his success stories. We have been talking about issues and the challenges and the problems, but there are some success stories, and I think Dr. Rajendra Singh is one of the success stories. And I'm sure with this success story, it will inspire us and give us hope despite having all the challenges and difficulties I think all of us are dealing with, engaging with, and the people in rural areas are struggling with. Thank you. Thank you, Professor. We are happy to have with us Professor Shalini Bharat, Director, Tata Institute of Social Sciences. As a member of several national scientific advisory committees and boards, Professor Bharat is actively engaged with a wide range of programs, national level schemes, policies, and interventions in health and public health, social development, gender, HIV, tuberculosis prevention, etc. She is also known for her work on equity and access issues, with special reference to women's reproductive health and social determinants of HIV and tuberculosis. We request her to formally welcome Sri M. Subramanian with an Institute shawl and a plant. It's my privilege to introduce to you Sri M. Subramanian, IS Batch of 1954, retired as Secretary to Ministry of Agriculture, Government of India. He has a vast experience as a civil servant and in various ministries and departments of the Government of India and Maharashtra. During his career, he has authored key policy documents such as the New Fertilizer Policy, National Permit Scheme for Department of Transports, Decentralized Industrial Location Policy, Rural Landless Employment Guarantee Scheme, Consumer Protection Act, National Land Use Policy Statement, etc. He was also the coordinator of the core group that planned and implemented the Green Revolution in India. It's our honor and privilege to receive the endowment offered by Mr. Subramanian to the institute this lecture series. I'm also glad to introduce Professor Bino Paul, Deputy Director and True Vice Chancellor, Tata Institute of Social Sciences, and Professor at the Center for Human Resource Management and Labor Relations, School of Management and Labor Studies. His areas of interest are labor economics, social network analysis, and organizational economics. We request him to formally welcome Dr. Rajan Singh with the Institute shawl and the plant. Thank you, sir. We are honored to have Dr. Rajan Singh, the Waterman of India, as our guest speaker to deliver the first lecture of the series titled Solving the Scriptural Climate Change Crisis from the Experiences of Tarun Bharat Singh. Dr. Rajan Singh is popularly known as Jal Purush, Waterman of India. He is a renowned water conservationist and environmentalist. Dr. Singh was awarded the prestigious Ramon Magsaysay Award in 2001, as well as the Stockholm Water Award, which is often described as the Nobel Prize of Water in 2015. He has won several national and international awards for his works in the last four decades and has never held back from championing the cause of water and communities that is in need of it. Dr. Singh is the founder and chairman of Tarun Bharat Sangh,
voluntary organization established in Rajasthan in 1985. For the last 44 years, Tarun Bharat has prepared and supported society to construct about 11,800 water structures and has made more than 1,200 villages in the country water secure. As a result of their work, 12 rivers in the country have been revived, ensuring that many communities that were once water deprived and poverty stricken now have water. I would now like to invite Sri M. Subramanian to share a few words on the endowment he had initiated. So please. Director Shalini Ji, Rajendra Singh Ji, Professor Jojo, Professor Paul, Professor Rekha, and we are missing Professor Shah Jahan. Faculty and students of TASS. I am grateful to TASS for accepting my humble endowment and organizing this lecture series. I am grateful to you, Rajendra Singh Ji, for agreeing to deliver this inaugural address. I had an interest, inherent interest in agriculture and rural development as I grew up in a village in the pre-independence years. I was therefore very happy when I was deputed to the Government of India, first as Additional Secretary Rural Development and later as Secretary Ministry of Agriculture. But still, when I retired with a feeling of lingering disillusion. There were many reasons for my sense of disappointment. First, the senior officers of these ministries did not make adequate visits to the rural areas to see the realities. They were all involved in preparing reports and endless discussions, which appeared to me to be paper tigers. And production was the focus of the Ministry of Agriculture. Produce, produce more, produce more. How you produce, they are not bothered. Seeds, fertilizers, pesticides, production. Little attention was paid to the capital resources, land and water. No talk of water harvesting or management. That was left to the Indian Council of Agricultural Research to publish papers on how the university or friends like Rajendra Singh had achieved it. But nobody talked about replicating it through government agencies in the villages, through the farmers. In Ministry of Rural Development, I found the focus was always on physical infrastructure. Build schools, build roads, build dispensaries. Doesn't matter whether the doctors are there or the teachers are there. Build it. Send a report. And then claim we are progressing. But what about the community organization? What about social development? Not much talk was there. In spite of this, I did feel proud of being Krishi Bhavan. The reason was, in the 1960s, I was part of the team which steered the Green Revolution. I'm proud of that. Later in the Ministry of Rural Development, I was given the opportunity
to prepare the project for the Rural Landless Employment Guarantee Scheme, which is still alive, and providing some hope to rural labor and people who are below the poverty line. In spite of all this, I had been always an optimist. And therefore, in this state of mind, a few years back, I read the book. Many of you might have read it, by Amartya Sen and Jean Dress, on An Uncertain Glory. Like I said, I am proud of the Green Revolution, the glory, but I am also troubled by the uncertainties which I referred to. So this gave me an idea that maybe researchers and social workers, TASS, Rajendra Singhji, they may be able to find the ways to bridge the gaps in development administration, which we bureaucrats were unable to overcome. So we need to work together. Bureaucracy is not enough. Research is not enough. NGOs are not enough. We have to band ourselves together to do something for the rural poor. It is in this motivation that I approached the Tata Institute of Social Research to accept my humble endowment. And I'm grateful to you. Friends, about rural India, we have not only a lot to do, we have a lot to learn. This learning process is an integral part of development education. I don't want to stand between you and Dr. Rajendra Singh. This lecture series, friends, is part of this learning process for me and for us all. Thank you very much. Thank you, sir, for letting us listen to such an inspirational speech. Next, I would like to invite Dr. Rajendra Singh, our honorable guest speaker for the evening, to deliver the lecture. आपने 94 ईयर यंग मैन सुब्रमण्यम जी को सुना, क्या समझ में आया उन्होंने जो कहा? उन्होंने कहा कि गांव को सिखाने की जरूरत नहीं है, उनसे कुछ सीखने की जरूरत है। दोस्तों, मेरा जीवन तो पूरा गांव में बीता, इसलिए मैं जानता हूं कि गांव के लोग इस लालची ग्रीडी डेवलपमेंट के शिकार हुए हैं, बहुत शिकार हुए हैं, उनकी हालत भी बिगड़ी है। पर भारत के गांव अभी भी बहुत कुछ सिखाने के लायक बचे हैं। मैं जब भारत सरकार को छोड़ के अलवर जिले के गोपालपुरा गांव गया, तो मैंने वहां नाइट ब्लाइंडनेस नाम की डिजीज थी, और मैं बाय एजुकेशन तो डॉक्टर था, तो मैंने उनका इलाज किया, वो लोग ठीक हो गए। एक आदमी ठीक होने के बाद, जैसे सुब्रमण्यम जी ने कहा ना कि सीखने की जरूरत है, उसने मुझसे कहा, ओ राजेंद्र भाई, माने था कि दवाई और पढ़ाई नहीं चाहिए, वी नॉट नीड योर एजुकेशन, वी नॉट नीड योर मेडिसिन, वी नीड वॉटर।
तो मैंने कहा मेरी उम्र तब 26 साल हो गई थी। मैंने कहा काका 26 साल में तो मैं आदमी का डॉक्टर बना, अब तुम मुझे जमीन का डॉक्टर बनाना चाहते हो, कितने साल लगेंगे? तो हिस्से 2 दिन। तो दोस्तों मैं अपनी बात शुरू करने से पहले शालिनी बहन ये बताना चाहता हूं कि गांव से अभी भी जो सुब्रमण्यम जी ने बहुत क्लियरली कहा कि हमें वहां से सीखने की जरूरत है, मुझे कैसे सिखाया गांव के लोगों ने, मांगू काका ने मुझे एक दिन में जियो हाइड्रोलॉजी में मेरी पीएचडी कंप्लीट की। फीस तुम्हारी पीएचडी कंप्लीट करने में 19 साल लेता है, 16 साल पढ़ाई और 3 साल पीएचडी की थीसिस। बट मेरे गांव के टीचर ने जो अनपढ़ था उसने एक दिन में कैसे पीएचडी कंप्लीट कराई वो समझना जरूरी है, क्योंकि यदि गांव को जानना है और आज का जो विषय है लाइफ इन रूरल इंडिया, फिर ये जानना पड़ेगा कि गांव से हम क्या कैसे कब कितना सीख सकते हैं और कैसे हम साथ आगे बढ़ सकते हैं। तो उसने मुझे लेदर बॉक्स में बैठा के 100 फीट गहरे सूखे कुएं में डाल दिया और 5 मिनट के बाद बाहर निकाल के पूछा, राजेंद्र भाई आपने क्या देखा कुएं में? तो वो जो पहला कुआ कुआ नंबर 1 था उसमें ऐसे कन्फाइंड वर्टिकल फ्रैक्चर थे। तो मैंने कहा काका इस कुएं में तो सीधी सड़ है, सीधी सड़ वहां की लोकल लैंग्वेज में उसको कन्फाइंड फ्रैक्चर्स को वर्टिकल फ्रैक्चर को सीधी सड़ कहते हैं। तो बोला इधर पेड़ कहीं थे, यहाँ पेड़ कैसे हैं? तो जहां ये कन्फाइंड वर्टिकल फ्रैक्चर होते हैं वहां बड़े पेड़ पत्ती वाले पेड़ होते हैं विद लीव। फिर उसने और कुएं दिखाए, तो जिन कुओं में कन्फाइंड वर्टिकल फ्रैक्चर थे वहां पर पत्तियों वाले पेड़ थे, जिन पेड़ों पर पत्तियां थी, और जहां हॉरिजॉन्टल फ्रैक्चर थे वहां पर पेड़ नहीं थे केवल झाड़ियां थी। तो उसने जियो हाइड्रोलॉजी पेड़ों को समझ के वहां की वनस्पति को समझा के मुझे बता दिया कि देख जहां कन्फाइंड वर्टिकल फ्रैक्चर है वहां यदि पानी रोक दोगे तो सूरज चोरी नहीं कर सकेगा। सूरज को राजस्थान में चोरी नहीं करनी चाहिए, उसको चोरी करने के लिए बंबई जाना चाहिए, क्योंकि बंबई में एक बड़ा अरेबियन सी है, वो वहां से चोरी करके लेके ही आता है। चोरी का मतलब है एवोपरेशन, पानी को उड़ाना, तो उसको वहां से पानी लाना चाहिए। लेकिन सूरज हमारी एप्लीकेशन पर विचार नहीं करेगा, तुम कहो सूरज से कि भाई तू राजस्थान से चोरी मत कर, वो नहीं सुनने वाला है। तो फिर वो यदि नहीं सुनने वाला है तो हमें क्या करना? तो हमने इन पेड़ों को समझ के ऊपर के वेजिटेशन को देख के अब साइट सिलेक्शन करना शुरू किया। आज उसका परिणाम है कि पिछले 42 सालों में हमने 13,800 ओनली कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर मैनेजमेंट, हमने कभी किसी सरकार से एक पैसा नहीं लिया, कभी किसी कॉर्पोरेट से भी नहीं लिया, और अडानी अंबानी जैसे लोगों को तो हमने इलाके में घुसने ही नहीं दिया। कोका कोला को बाहर किया, कोका कोला को बाहर निकाला, उसकी 2 कंपनियों को बंद कराया, क्योंकि तो हाँ हमने कहा कि ये पानी का काम मैंने कंपनियों के लिए नहीं किया है, ये पानी का काम तो मैंने उन गरीब किसानों के लिए किया है जिनका पानी पे अधिकार है। मैं कहना क्या चाहता हूं, मैं कहना ये चाहता हूं कि यदि आज हमें लाइफ इन रूरल इंडिया डिस्कस करना है तो रूरल इंडिया में अभी भी क्या पोटेंशियल है, अभी भी भारत के गांवों में क्या संभावना है। ये संभावनाएं हमारी इस मॉडर्न एजुकेशन ने काफी डिसइंटीग्रेट की है, क्योंकि ये जो मॉडर्न एजुकेशन है ये बहुत डिसइंटीग्रेट करके हमें चीजों को सिखाती है पढ़ाती है, इसके अंदर बहुत डिसइंटीग्रेशन है। कैसे डिसइंटीग्रेशन है? जो जो इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं सबसे बड़ा इंजीनियर कौन होता है जो मिनिमम टाइम में मैक्सिमम सक्शन कर सके,
मिनिमम टाइम में मैक्सिमम एक्सट्रैक्शन करने की टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग को काम में लेने वाला इंजीनियर आज हमारा सबसे बड़ा इंजीनियर होता है। और साइंस में जो कैलकुलेशन है और इक्वेशन है वो ज्यादातर प्रॉफिट ओरिएंटेड है, जिसमें प्रॉफिट है उस तरफ हमारी साइंस से हम नई रिसर्च करते हैं, और हमें जो चाहिए, हमारी नेचर को जो चाहिए, प्रकृति को जो चाहिए, उस पर हम रिसर्च नहीं कर रहे। तो हम प्रॉफिट ओरिएंटेड जब होते हैं तो कॉमन फ्यूचर को बेहतर बनाने के सपने देखने भूल जाते हैं। तो हमारे सपने हमारे कॉमन फ्यूचर को बेहतर कैसे कर सकते हैं, उसको बेहतर बनाने के तरीके क्या हो सकते हैं, उन सबको भूल जाते हैं। इसलिए आज तुम्हें मेरे साथ यदि बात करनी है तो थोड़ा सा जरा तैयार हो जाइए और देख लीजिए कि आप अपने फ्यूचर को कैसे कॉमन फ्यूचर के साथ जोड़ के देख सकते हो। गांव का मतलब है कि जीवन अकेला नहीं है, जीवन कम्युनिटी का है, साझा है, कॉमन फ्यूचर है। तो यदि आज आपको मुझसे बात करनी है तो फिर अपने फ्यूचर को कॉमन फ्यूचर की तरह जरा संभावनाएं तलाशने की जरूरत है। यदि आप सचमुच इस देश को, इस दुनिया को, इस नेचर को बेहतर बनाना चाहते हो, बेहतर बनाने के लिए हमें अपने कॉमन कोज और अपने कॉमन फ्यूचर के जो इश्यूज हैं उनको रिलेट करने की जरूरत है, उनको जोड़ने की जरूरत है, उनको इंटीग्रेट करने की जरूरत है। मेरा मांगू काका कहता था, ओ राजेंद्र तू कई करे छे यार, तू पानी का काम करे है ना, पहले धरती के पेट को समझ ले, फिर धरती के ऊपर को समझना, पहले पेट को समझ फिर ऊपर को समझ। तो हम लोग देखें तो जो नीचे को समझना है वो साइंस से समझेंगे, उसको हम जियो हाइड्रो साइंस के बिना समझ नहीं सकते। जो ऊपर समझेंगे वो टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग से समझेंगे। टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग को पढ़ने वाले टेक्नोक्रेट होते हैं, इंजीनियर होते हैं, और साइंस को पढ़ने वाले साइंटिस्ट होते हैं। और तुम्हें जान के दुख होगा कि आजादी के बाद इस देश में जितना भी प्लानिंग हुआ उसमें साइंटिस्ट को और टेक्नोक्रेट्स को, ब्यूरोक्रेट्स को इंटीग्रेट करके और एकेडमिया को इंटीग्रेट करके जो प्रॉब्लम थे उन प्रॉब्लम के सॉल्यूशन एक्सप्लोर नहीं किए। पानी के प्रॉब्लम सोल्व करने हैं तो इंजीनियर करते हैं, खेती का करता है करना है, एग्रीकल्चर का करना है साइंटिस्ट, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट करेगा। वो क्रॉप पैटर्न, रेन पैटर्न, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स, कोई सब रिसर्च करेगा। तो ये तो डिसइंटीग्रेशन है, ये हमारी मॉडर्न एजुकेशन में है। और इस मॉडर्न एजुकेशन के डिसइंटीग्रेशन ने जो गांव का, इस लाइफ इन रूरल इंडिया का जो नजरिया है, जो दृष्टि है, उस दृष्टि को खत्म कर दिया। गांव का जो नजरिया होता है वो समग्रता में होता है, समग्रता, इंटीग्रेशन, इंटीग्रेट करके सॉल्यूशन ढूंढते हैं। और हम लोग जब हमें साइंस रिसर्च करनी होती है तो हम बहुत छोटी से छोटी चीजों को डिसइंटीग्रेट करते हैं, और फिर उसके लिए जो कैलकुलेशन होता है डेटा का, वो कैलकुलेशन यदि कोई न्यू इक्वेशन क्रिएट नहीं करता, जो आपने अपनी रिसर्च का कॉन्सेप्चुअल मॉडल बनाया है उस कॉन्सेप्चुअल मॉडल के अनुकूल आपकी रिसर्च की इक्वेशन ठीक नहीं बैठ रही है, फिर आप डेटा को ट्विस्ट करके इक्वेशन क्रिएट करते हैं। तो आपका सारा काम उस सच्चाई के प्रति नहीं होता जिस सच्चाई को हम अपने जीवन में देखते हैं। तो जब हम अपने जीवन में से उस सच्चाई के विपरीत जाने लगते हैं तब फिर प्रकृति और मानवता, ह्यूमनकाइंड एंड नेचर, बोथ डिजास्टर, विकास नहीं विनाश के पथ पे चलते हैं। तो मैं आज आपको कुछ विकास नहीं रिजुविनेशन की तरफ लेके जाना चाहता हूं, और इस रिजुविनेशन की संभावनाएं हमारे भारतीय ज्ञानतंत्र में भी है, जिसको हम इंडिजिनस नॉलेज कहते हैं, और इंडियन विजडम में भी है। यदि आप थोड़ा सा देखने जानने की कोशिश करें तो हमारे शास्त्रों में कहा है
कि जब मानव की बुद्धि विपरीत होती है, अपने कालचक्र को समझती नहीं है, तब क्लाइमेट इमरजेंसी होती है, आपदा होती है, प्रलय होता है हिंदी में, संस्कृत में उसको प्रलय कहते हैं। तो हम यदि उससे बचना चाहते हैं तो तरुण भारत संघ का एक एक्सपीरियंस आपके साथ मैं आज शेयर करना चाहता हूं। इसमें लिखा है कि जब हमारी बुद्धि विमूढ़ हो जाए, जब हमारी बुद्धि विपरीत हो जाए, तब हम उल्टे रास्ते पर चलने लगते हैं और उल्टे रास्ते को हम विकास कहते हैं। जो रास्ता उल्टा है, जो हमें डिजास्टर की तरफ लेके जाता है, उसमें वो विकास की डेफिनेशन में हो जाता है। विकास की डेफिनेशन क्या है? सारे का सारा डेवलपमेंट हम डिस्प्लेसमेंट से शुरू करते हैं, डिस्प्लेसमेंट ऑफ नॉलेज, डिस्प्लेसमेंट ऑफ विद्या, विद्या जिसको हम विजडम कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट ऑफ विजडम, डिस्प्लेसमेंट ऑफ ग्रीनरी, डिस्प्लेसमेंट ऑफ सॉइल, ये जो डिस्प्लेसमेंट है वो उसका एंट्री पॉइंट है। और जहां डिस्प्लेसमेंट होता है, जहां भी डिस्प्लेसमेंट होता है, वहां डिस्ट्रक्शन शुरू हो जाता है। और ये जो डिस्ट्रक्शन है, इस डिस्ट्रक्शन से यदि हमें देखें इसका आउटपुट क्या है, तो तुम्हें भारत में समझ लेने की जरूरत है। मेरा देश जब आजाद हुआ 75 साल पहले, तब हमारी धरती पर केवल राजस्थान में केवल भारत में 232 गांव पहली प्लानिंग कमीशन की रिपोर्ट में एनसी सक्सेना साहब ने, सुब्रमण्यम साहब आपके मित्र ही रहे होंगे, सक्सेना साहब तो आपके ही बैच के होंगे, एनसी सक्सेना ने पूरा रिसर्च करके बताया कि 232 गांव थे जो नो सोर्स विलेज थे। तब आजादी के बाद 1950 में, अभी कितने गांव हैं? अभी हम भारत सरकार के आंकड़ों पर बात कर रहे हैं, हम अपने आंकड़ों पर नहीं कर रहे हैं। कोई बताएगा अभी कितने गांव हैं जो नो सोर्स विलेज हैं? 87,000। और ये मेरा डेटा नहीं है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डेटा है, मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट का। तो ये जो हमारी जर्नी है, ये जर्नी हमें कहां लेके जा रही है, ये हमें समझने की जरूरत है। दोस्तों, यदि आप देखें तो ये हाल बुरा केवल भारत का नहीं है, दुनिया का हाल इससे भी ज्यादा बुरा है। मैंने पिछले 8 सालों में इस दुनिया के 127 देशों की यात्रा की है, मैंने देखा है कि लोग कैसे बिन पानी होकर और सरप्लस पानी के कारण, कहीं ड्राउट और कहीं फ्लड, ड्राउट एंड फ्लड बोथ डिस्प्लेसमेंट शुरू करते हैं, लोगों को उजाड़ते हैं, ड्राउट के कारण भी उजड़ते हैं और फ्लड के कारण भी। ये जो डिस्प्लेसमेंट है, ये डिस्प्लेसमेंट आप कहेंगे कि ये क्लाइमेट चेंज के कारण है, ग्लोबल वार्मिंग के कारण है, पर ये केवल क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग के कारण नहीं है, ये कंप्लीटली मिसमैनेजमेंट है वाटर का, नेचर का, फॉरेस्ट का, सॉइल का। मैं उसको भगवान कहता हूं कि हमारे भगवान का मिसमैनेजमेंट हो गया है आजकल। भगवान हिंदी और संस्कृत से बना है भगवान सब, और पूरे भारत में जाना जाता है भगवान को। भगवान का मतलब है भैसे भूमि, जैसे गगन वैसे वायु, आ से अग्नि, आग जो सूरज से मिलती है, और नैसे नींव। हम भारत के लोग जब तक इन पंच महाभूतों को भगवान मानते थे, किसी मंदिर वंदिर में पूजा करने नहीं जाते थे, ना मंदिर था, ना मस्जिद था, ना गिरजाघर था, ना गुरुद्वारा था, हमारा भगवान होता था हमारी प्रकृति, हमारे पेड़ पौधे, हमारे जो ये पंच महाभूत है। तो जब तक हम इन पंच महाभूतों को पहचानते थे और इनके प्रति हमारे मन में प्यार था, तब तक भारत के लोग पानी को समझते थे। दुनिया में कहते हैं वाटर इज लाइफ, बट भारत थोड़ा अलग कहता है। भारत कहता है लाइफ इज ओनली इन वाटर। इसका फर्क समझ में आता है आपको? पूरी दुनिया कहती है, क्या कहती है दुनिया, कि जल में जीवन है,
लेकिन भारत के लोग कहते हैं जल में ही जीवन है, जो द बिगनिंग ऑफ लाइफ ओनली विद वाटर। तो हम लोग जल को जानते समझते थे, अपनी लाइफ के साथ इंटीग्रेट करके देखते थे। जब तक हमारी लाइफ में वाटर और नेचर और हमारी जो लाइवलीहुड है उसकी उसकी रिलेशनशिप थी, उसकी इंटीग्रेशन थी, तब तक हम बुद्धि से इतने गरीब नहीं हुए थे। हम बुद्धि से गरीब हुए जब जब हमने एक तो अपने इस भगवान को भुला दिया, इस भगवान को गिरजाघर में ढूंढने लगे, इस भगवान को मंदिर में ढूंढने लगे, इस भगवान को मस्जिद में जाके ढूंढने लगे। तो जब आप भगवान को सीमेंट कंक्रीट की बिल्डिंग में ढूंढोगे तो फिर नहीं काम चलेगा, तब आप नेचर और प्रकृति से दूर जाते हो और फिर आप नीर नारी और नदी इन तीनों के रिश्ते को भूल जाते हो। नीर नारी और नदी का जो रिश्ता है उसको भारत के लोग बहुत रसवतफुल्ली नारायण कहते थे। नीर नारी नदी नारायण है, नारायण का मतलब कुछ और नहीं है, नारायण का मतलब है रेस्पेक्ट, सम्मान। ये तीनों हमारे नीर नारी और नदी, इन तीनों का सम्मान हम क्यों करते थे? क्योंकि वाटर इज लाइफ, नारी माने स्त्री, धरती और प्रकृति नेचर, और ये जो है ये हमें जन्म देती है। ये पुरुष जन्म नहीं दे सकता, स्त्री दे सकती है, धरती दे सकती है, प्रकृति दे सकती है, नेचर इज ए क्रिएटर। तो ये जो नारी है ये क्रिएटर है, और नदी द ऑल फ्लो रिलेटेड विद ह्यूमन काइंड ओनली विद रिवर। दुनिया की जितनी भी सिविलाइजेशन है वो सारी की सारी सिविलाइजेशन केवल और केवल नदियों के किनारे पैदा हुई, और जब नदियों पर संकट आया तो ये सिविलाइजेशन खत्म हो गई। तो दोस्तों, यदि आप इस दुनिया को देखना चाहते हैं फिर ये समझना पड़ेगा कि हमारे शास्त्रों में हमें हमारे जो ज्ञान चक्षु हैं, जिसको मैं विजडम कहता हूँ, इंडिजिनस नॉलेज सिस्टम कहता हूँ, उसमें इस प्रकृति को देखने का नजरिया, प्रकृति के साथ जो हमारे रिश्ते थे वो बिल्कुल अलग थे, जो आज नहीं है, जो आज वो रिश्ते डिसइंटीग्रेट हो गए हैं नेचर के साथ भी और ह्यूमन काइंड के साथ भी। तो उन रिश्तों में हमें यदि अभी भी हम शिक्षा की जगह अपनी विद्या को ले आए, अब आपको शिक्षा और विद्या का फर्क समझना पड़ेगा प्रोफेसर साहब, व्हाट इज द डिफरेंस विद शिक्षा एंड विद्या। शिक्षा का अर्थ है कि तुम्हें एक पढ़ाने वाला टीचर होता है और पढ़ने लिखने के लिए एक किताब होती है, किताब पढ़ाती है, वो शिक्षा देती है। शिक्षा मतलब देना, विद्या मतलब लेना। विद्या शिक्षा, हम बड़े अफसर बनना चाहते हैं बड़ी नौकरी के लिए, हम शिक्षा बड़ा इंजीनियर बनना चाहते हैं बड़े पैकेज के लिए। तो शिक्षा हम ग्रीडी, जो हमारी ग्रीडीनेस है जो हमें ऊंचा बनाती है, बड़ा बनाती है, हमें दुनिया का बड़ा आदमी बनाती है, वो कौन है? वो शिक्षा है। और वो किसकी ग्रीडीनेस है, किसकी सेल्फिशनेस है? तो शिक्षा हमें हमारी सेल्फिशनेस को इम्प्रूव करती है, बढ़ाती है बहुत तेजी से। विद्या सेल्फिशनेस को नहीं बढ़ाती, वो कॉमन फ्यूचर को बढ़ाती है। तो शिक्षा हम लाभ के लिए पाते हैं, लाभ के लिए। तुम बताओ कौन सा विद्यार्थी है इस हॉल में जो अपने जीवन को ऊंचा करने की चिंता में नहीं है? कोई है? क्यों पढ़ रहे हो आप लोग? यू अंडरस्टैंड माई क्वेश्चन, वाई यू आर स्टडिंग हियर? कोई तो जवाब दो। क्योंकि तुम बड़ा आदमी बनना चाहते, इसलिए पढ़ रहे हो। और ये टाटा सोशल इंस्टीट्यूट भारत का एक अच्छा संस्थान है, ऊंचा संस्थान है, जो आपको बड़ा बनाने का अवसर देता है, बड़े से बड़ा बनने की अपॉर्चुनिटी क्रिएट करता है, इसलिए हम पढ़ रहे हैं। बट ये तो केवल लाइफ का उद्देश्य नहीं होता, लाइफ का उद्देश्य इससे कुछ और अलग भी होता है। वो अलग क्या होता है? अलग होता है रियलाइजेशन एंड इंटरलाइजेशन ऑफ द कॉमन फ्यूचर। ये धरती, ये प्रकृति, ये हमारे जीवन और जीविका में हमारी डिग्निटी के साथ हमें जो जीवन जीना सिखाती है वो है हमारे
वो है हमारी विद्या। विद्या के लिए पढ़ना नहीं पड़ता। जैसे मेरे अनपढ़ टीचर ने मुझे मेरी 2 दिन में PhD कंप्लीट कराई, एक जियो हाइड्रो साइंस में 1 दिन में, और दूसरे दिन में उसने मुझे नेचुरल इंजीनियरिंग में PhD कराई। तो वो जो नदी जहां से शुरू होती थी, व्हेन द रिवर इज स्टार्ट, सो 17 किलोमीटर पैदल चल के उसने उसमें कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करना है, वो सब सीख गया 1 दिन में। तो ये जो विद्या है, ये विद्या, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि तुम शिक्षा पा रहे हो तो तुम इसको आज पढ़ने से छोड़ दो, वो मैं नहीं कह रहा। पर मैं ये कह रहा हूं कि जरा लाइफ में एजुकेशन का विजडम के साथ और नॉलेज सिस्टम के साथ इंटीग्रेशन करने की जरूरत। यदि हम उस इंटीग्रेशन को करेंगे तो हम लोग प्रकृति से प्यार करने लगेंगे, हमारे जीवन में प्रकृति का प्यार आ जाएगा। और प्रकृति का प्यार आ जाएगा फिर नदी को रोकेंगे नहीं। हिंदुस्तान में जितने भी बड़े डैम बने हैं, तुमने देखा, नदी को डैम कर देते हैं, नदी की हत्या कर देते हैं। द ऑल डैम इज द किलर ऑफ द रिवर। लेकिन हमारे शास्त्रों में कब कहा है, अथर्वेद में, जरा पढ़ लो, जिस पृथ्वी पर सर्वत्र उपलब्ध जल धाराएं सम्यक रूप से बिना किसी प्रमाद के अहिनिस प्रवाहित होती रहती है, विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन रिवर कैन फ्लो। रिवर को फ्लो करने का, फ्लो होने का राइट है, और उसको अपनी जमीन पर आजादी से बहने का अधिकार है। लेकिन तुम इससे आगे की लाइन पढ़ो जो बहुत ही जो अविरलता और निर्मलता को कहता है, लेकिन इससे आगे क्या कह रहे हैं वो मजेदार है, जरा वो देखने लायक है। वो ही, अरे क्या हो गया, पीछे जाओ, नो पीछे जाओ, वन स्लाइड, यस, आगे जाओ, नेक्स्ट स्लाइड, यस। देखो क्या कह रहा है कि यदि आप सही में अपने जीवन को जानते हो तो आपाह ब्रह्मास्मि, आपा माने जल, जल ही ब्रह्मा है और जल ही ब्रह्मांड को बनाता है, प्लेनेट को क्रिएट करता है, और जल ही इस पूरे प्लेनेट को, इसकी जो फॉर्मेशन है उस प्रोसेस को आगे चलाता है। इसलिए हमें यदि ठीक से यह समझना है कि हम अपनी प्रकृति को, एक स्लाइड गायब हो गई, लेकिन मैं, स्लाइड नहीं है फिर भी मैं बताना चाहता हूँ उसका, उसका संस्कृत का वो तो है, क्या कहता है वो, कि वर्षा के जल को नदी का प्रवाह रोकने के लिए नहीं कहता, पर वर्षा के जल को संरक्षण करना और वर्षा के जल का संरक्षण करके अपने जीवन को समृद्ध बनाना, उसका आदेश अथर्ववेद में है। कितने साल पुराना अथर्ववेद है, वो कहता है कि नदी को रोकने के लिए मना कर रहा है और वर्षा जल के संरक्षण के लिए जोहर, तालाब, कलाई, ताल, पाल, झाल, झाल बनाने का साफ निर्देश देता है। इसका मतलब हम लोगों को ये जानने की जरूरत है कि हम प्रकृति के साथ कैसे दोस्ताना करें, प्रकृति के साथ कैसे प्यार बढ़ाएं। जब मानवता का प्रकृति के साथ प्यार बढ़ता है, डिस्ट्रक्शन नहीं होता, डिस्प्लेसमेंट नहीं होता, डिजास्टर भी नहीं आता। मैंने कहा कि यदि हम आजादी के बाद 75 सालों को देखें तो उस जमाने में 232 गांव थे, अभी 27,000 गांव है। उस जमाने में बाढ़ केवल उड़ीसा में थोड़ा सा हिस्सा और बिहार में और बंगाल में, ये थोड़ा सा हिस्सा, आसाम में बाढ़ आती थी, ओनली 1%, लेस देन 1% अंडर द फ्लड। अब कितना है, 30% फ्लड एरिया है भारत में और 60% ड्राउट प्रोन एरिया है। तो ये डिजास्टर है कि क्या है, ये डिजास्टर इसलिए आया, चलिए आप इसको जरा ऑपरेट करिए, कुछ आगे गड़बड़ हो रहा है, मेरे इससे हो नहीं रहा है। तो ये जो चैलेंजेस हैं, ये चैलेंजेस इसलिए आ रहे हैं पूरी दुनिया में क्योंकि हमारा पानी के साथ, प्रकृति के साथ रिश्ता टूट गया है, और कॉरपोरेट और नेशनल गवर्नमेंट वो इस वक्त सारी की सारी, उनकी जितनी पॉलिसी है वो कॉरपोरेट के फेवर में है। इस वक्त दुनिया में
कहते डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं बची है, वो कॉर्पोरेट ड्रिवन डेमोक्रेसी है। दुनिया में, पूरी दुनिया में इस वक्त जो डेमोक्रेसी के नाम पर चल रही है वो डेमोक्रेसी नहीं है, उसको कॉर्पोरेट चला रहे हैं और कॉर्पोरेट ही उसकी पॉलिसी बना रहे हैं। इसलिए हमारे जो डिजास्टर है वो बढ़ता जा रहा है। इसका सॉल्यूशन सिंपल है, भारत देश यदि कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट का काम करेगा तो जहां जहां भी दुनिया में आजादी के बाद कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज वाटर मैनेजमेंट हुए हैं वो सक्सेसफुली, ना केवल राजस्थान में, आपको बहन जी इस देश में सैकड़ों एग्जाम्पल बता सकता हूं जहां कम्युनिटी ने अपने रिसोर्स का मैनेजमेंट करके अपने आप को ड्राउट और फ्लड फ्री बना लिया है बिना किसी मदद के अपने आप। और खासकर जो हमारी इंडिजिनस कम्युनिटीज हैं, जो हमारी ट्राइबल कम्युनिटीज हैं, वो अभी भी अपने हाथ के काम पर विश्वास करके अपने को कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर मैनेजमेंट की तरफ मूव कर रहे हैं। हालत को यदि हम, मैं जैसे ऐसे हाथ करूं तो आगे जाओ ना भाई, हु इज ऑपरेटिंग? हाँ तो मेरे हाथ पे ध्यान रखो, नहीं तो गड़बड़ होगा। तो देखो इस वक्त जो क्राइसिस है, 17 राज्यों के 365 डिस्ट्रिक्ट में वाटर स्केर्सिटी और ड्राउट है, और आप देखें कि 90 डिस्ट्रिक्ट, और ये जो अंडरग्राउंड एक्वीफर्स है ये ओवरड्राफ्ट हो गए 72%। और ये मैप मेरा नहीं है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मैप है, ये खुद बिल्कुल वैसे का वैसा, ये जो रेड जोन है ये कंप्लीटली डार्क जोन है। तो यदि भारत की रिजर्व बैंक, हमारा असली रिजर्व बैंक क्या है, ये आरबीआई है क्या? इस आरबीआई की करेंसी का कोई वैल्यू होगा क्या यदि आपके रियल जो बैंक है वो ग्राउंड वाटर बैंक है? यदि हमारे ग्राउंड वाटर बैंक में पानी नहीं होगा तो बहन जी आप ही बताइए हमारी आरबीआई की करेंसी का वैल्यू बचेगा? तो यदि हमें अपनी आरबीआई की करेंसी को और अपने पानी की वैल्यू को, दोनों को जोड़ के देखना है, तो फिर भारत को 72% ओवरड्राफ्ट हो गया, तो अभी फ्यूचर आप देख सकते हैं क्या है। वो अच्छा है, 2 सालों में थोड़ी बारिश ठीक हुई है तो थोड़ा स्टेब्लिश है, अभी इससे ज्यादा नहीं गया है। 2 सालों में थोड़ी बारिश ठीक हुई है तो रिचार्ज का थोड़ा डिस्चार्ज और रिचार्ज का जो बैलेंस बिगड़ा था वो थोड़ा सा स्टेबल है, लेकिन फिर भी 72% ओवरड्राफ्ट है। तो यू कैन इमेजिन व्हाट इज अवर फ्यूचर। ये क्राइसिस क्यों आई है? ये क्राइसिस इसलिए आई है कि ये जो अंडरग्राउंड साइंस है जिसको आप जियो हाइड्रो साइंस कहेंगे, और ये जो ऊपर के डैम है ये आपकी इंजीनियरिंग है। तो इंजीनियर जितने भी साइट सिलेक्शन करता है वो कदाचित अंडरग्राउंड एक्वीफर को रिचार्ज करने की साइंस को समझता नहीं है और उसके साथ जोड़ के काम नहीं करता, इसलिए जो पानी है वो फ्लो करके एवोपरेशन लॉस हो जाता है, और एवोपरेशन लॉस हो जाता है तो फिर तो क्या हो, फिर तो पानी का बैंक जो भी आपने कलेक्ट किया उसमें से करीब करीब 30% तो कुछ राज्यों में, मेरे राज्य में तो 45% उठ जाता है, तो कुछ राज्यों में 30% और कुछ राज्यों में 25% एवोपरेशन लॉस हो जाता है। तो उसको नेचुरल साइंस से, ये जो अंडरग्राउंड एक्वीफर्स है, आप देखेंगे जो मैंने डैम बनाए वो जो डैम नंबर 1 है वो वहां बनाए जहां वर्टिकल फ्रैक्चर है, डैम नंबर 2 इस जगह पर एक पूरे का पूरा वर्टिकल फ्रैक्चर है और जहां मिक्स फ्रैक्चर। तो हमने जितने भी डैम बनाए वो अंडरग्राउंड एक्वीफर को समझ के सरफेस के ऊपर पानी रोका, इसलिए हमने एवोपरेशन को कंट्रोल कर दिया। हमारे यहां हार्डली 5% एवोपरेशन लॉस होता होगा। मेरी पीएचडी का थीसिस तो एवोपरेशन लॉस ही रोकना था, सूरज की चोरी रोकना, और वो मेरी पीएचडी मैंने आपसे बताया एक दिन में हुई पूरी। तो हम लोग इसको यदि समझ लें कि ये जो हमारी इंजीनियरिंग है और ये जो हमारी साइंस है इन दोनों को इंटीग्रेट करके काम करेंगे तो फिर हम जो हमारे ऊपर रिस्क है अभी क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग की जो ग्लोबल प्रॉब्लम्स है उनके हम सॉल्यूशन एक्सप्लोर कर सकेंगे। और उनको समझने के लिए केवल एक गांव से काम नहीं चलेगा, इस पूरी नदी में जितने भी गांव और जितने भी
शहर हैं उनकी सोशल इंजीनियरिंग और इस धरती की जियो हाइड्रो इंजीनियरिंग की समझ करके तब इसको आप रिचार्ज करके रख सकेंगे। और इसको रिचार्ज करने के लिए जियोलॉजी को समझना पहले जरूरी है और फिर उसकी सॉइल की टाइपोलॉजी को समझना जरूरी है। यदि सॉइल की टाइपोलॉजी की समझ आपको नहीं है तो फिर आप नदी को रिचार्ज नहीं कर सकते, नदी को रिजुनेट नहीं कर सकते। फिर नदी में आप डेवलपमेंट कर सकते हैं, जैसा मैंने कहा कि डेवलपमेंट तो डिस्प्लेसमेंट, डिस्ट्रक्शन और फाइनली डिजास्टर की तरफ लेके जाता है। हमें इस वक्त इस 21st सेंचुरी में डेवलपमेंट नहीं, रिजुविनेशन चाहिए, और रिजुविनेशन ऑफ नेचर एंड रिजुविनेशन ऑफ द थिंकिंग ऑफ ह्यूमन काइंड बोथ एंड द रिलेशन बिटवीन द ह्यूमन एंड नेचर, इन रिस्क को इंटीग्रेट करने की इस सेंचुरी में बहुत जरूरत है। और उस तरफ यदि हमें जाना है तो फिर रिजुविनेशन की डेफिनेशन को समझ के आगे बढ़ना होगा। इसलिए हमें एक बात पुराने इतिहास से समझनी चाहिए, ये जैसलमेर का गढ़सीसर ताल है, 700 साल पुराना है। 700 साल पहले की भारत की इंजीनियरिंग क्या थी और वो कितनी सिविल सोसाइटी के साथ रिश्ता रखती थी। देखो जब ये हाथी डूबता है ना इस तालाब में, तो वहां का राजा और वहां की प्रजा और वहां का महाजन सब इकट्ठे होकर ढोल ढंगाड़े मनाते हैं और कहते हैं हमारे गढ़सीसर ताल में 1 साल का पानी आ गया। आप कल्पना करिए कि जिस रास्ते में कुल पूरे साल में इतनी बारिश होती है, जैसलमेर में 200 mm से ज्यादा बारिश नहीं होती, वहां पर 1500 ऊंट रोजाना काबुल, कंधार, काजिस्तान, अफगानिस्तान और म्यांमार तक मसालों की ट्रेडिंग करते थे, रेशम की ट्रेडिंग करते थे। तो 1500 ऊंटों को पानी किस विज्ञान से पिलाते होंगे वो लोग? वो पिलाते थे कि एक तरफ उन्होंने पानी को कंजर्व किया और दूसरी तरफ उस समाज में एक स्किल डेवलपमेंट ऑफ एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर वो बहुत हाई लेवल पर था। उन्होंने डिसिप्लिन बनाया था कि पीने का पानी 5 लीटर लोटा कहते हैं उसको, वहां 5 लोटा और ऊंट के लिए 10 लोटा, आदमी के लिए 5 लोटा और ऊंट के लिए 10 लोटा। तो 1500 ऊंटों के लिए यहां पर जो रोजाना उसका जाता था, हिसाब किताब लगाकर इसका डिजाइन बनाया और इसका डिजाइन पर इसका कैलकुलेट करके हाथी को बढ़ा दिया। हाथी को कोई भी अनपढ़ आदमी पहचान सकता है, हाथी डूब गया। फिर जब ये घोड़ा डूबता था तो अनाउंसमेंट होता था कि गढ़सीसर ताल में 2 साल का पानी मौजूद है। समाज अपनी लाइफ को, लाइवलीहुड को और डिग्निटी को इंटीग्रेट करके चलता था। तो जब तक ये इंटीग्रेशन था तब तक हम लोग बहुत आगे तक जाते थे। इस इंटीग्रेशन को मैंने कैसे अपने जीवन में काम लिया? मैंने जैसा बताया कि पूरा डिस्प्लेस हो गया था इलाका, पानी नहीं था, तो मांगू काका ने मुझे सिखाया कि भैया पानी का काम करना है। मैंने सीख के शुरू किया तो गोपालपुरा गांव जो पाटीदार हो गया, तो उस गांव को देख के सारे लड़के जो शहरों में चले गए थे वापस आए और खेती करने लगे। तुम्हें मालूम है जब मैंने काम शुरू किया 1980 के दशक में, तब हमारे गांव की औरतें गीत गाती थी। जरा क्लाइमेटोलॉजी पढ़ाने वाले प्रोफेसर समझ लें इस गीत को अच्छे से, इस गीत का मतलब क्या है। क्या गीत गाती थी वो? बादल तो आते हैं हर साल मेरे गांव में, पर बरसते नहीं है वो, रूठ कर चले जाते हैं कहां मैं नहीं जानती। जिस दिन से बादलों ने रूठना शुरू किया, मेरा बेटा और मेरे बेटे की बहू भी रूठ कर दिल्ली चले गए। अब न जाने वो कैसे रहते होंगे, अब न जाने वो क्या खाते होंगे। मेरे कुएं में पानी नहीं, मेरे खेत में हरियाली नहीं, तो मेरे बुढ़ापे के जीवन में खुशहाली कहां। वो बहुत चिंतित है अपने बुढ़ापे के दिनों को
काटने के लिए पानी के साथ, वर्षा के साथ उसका जो रिश्ता है। लेकिन ये बादल क्यों उठ के जाते थे? क्योंकि पूरी अरावली में सुब्रमण्यम साहब 28,000 माइंस चलती थी, डोलामाइट, ग्रेनाइट, सैंड स्टोन, लाइम स्टोन, ये जो सारी खदानें थी ये पूरी अरावली को नंगा कर दिए थी। तो सूरज की गर्मी जब इस पहाड़ पे पड़ती थी तो उस पहाड़ का रिफ्लेक्शन होने से टेम्परेचर बढ़ जाता था, और टेम्परेचर बढ़ने के कारण ये जो क्लाउड्स हैं वो थोड़े ऊपर जाते थे और पीछे से हवा के दबाव में आके निकल जाते, तो वहां बरसते नहीं थे, रूठ के चले जाते थे। मैं बताऊंगा कि फिर अब बादल कैसे रूठना बंद हुए। बादलों को रूठने का, बंद करने का काम हमारे गांव के लड़कों ने पहले पूरा रिसोर्स मैपिंग किया कि भाई यहाँ क्या क्या कर सकते हैं, सारा ऑल साइट सिलेक्शन विद दी माई यूथ, इलिटरेट यूथ, नॉट ए इंजीनियर, बट उनको, उनके साथ बैठ के हमने बात की, उनको तैयार किया, और फिर उन्होंने पूरा गांव से लेके नदी तक पूरे बेसिन को समझा, और उसको समझने का परिणाम ये हुआ कि जहां पर स्टीप स्लोप थे वहां उन्होंने उल्टा बांध बनाया, कॉन्वेक्स डिजाइन। यदि इस बांध को वो ऐसे सीधा बना देते तो इनको स्टील और सीमेंट कंक्रीट की जरूरत होती, क्योंकि अब ये ऐसे बन गया है तो पानी यदि ऊपर से वेग के साथ यहाँ आएगा तो दोनों तरफ उसका जो फोर्स है वो डिवाइड हो जाए। इसलिए उन्होंने नेचुरल इंजीनियरिंग को काम में लिया, उल्टा बांध, इसको उल्टा कहते हैं, उल्टा बांध बनाया, और जहां पर उनको नेचुरल डिप्रेशन मिल गया, ये नेचुरल डिप्रेशन में कॉन्क्लेव डिजाइन का डैम बना। यहाँ की मिट्टी में लाइम स्टोन होता है तो पानी को प्यूरिफाई करता रहता है, और वो पानी फिर हमारे डोमेस्टिक पर्पज के काम आता है, पानी में गंदगी नहीं होती, पानी प्यूरिफाई होता रहता है। और जहां पर जेंटल स्लोप है वहां इस तरह के स्ट्रेट डैम बना दिए, और भरने के बाद ऊपर से पानी नीचे चला जाता है। तो जितनी भी इंजीनियरिंग है वो सारी की सारी इंजीनियरिंग इन्होंने नेचुरल काम में ली, और जियो हाइड्रो साइंस को भी जो वहां लोकल विजडम थी उससे पहचाना। उसका परिणाम ये हुआ कि 13,800 वाटर बॉडीज ने 2,50,000 कुएं रिचार्ज किए। कितने? जरा कैलकुलेट करके बताओ, तुम तो कैलकुलेशन वाले हो, एक कुएं पर कितने लोगों की जिंदगी जुड़ी होती है? कैलकुलेट करो, यदि 2,50,000 कुएं में पानी आया तो कितने लोगों की जिंदगी में रिजुविनेशन हुई? ये मोटे तौर पर हमने 9 राज्यों में, महाराष्ट्र, आपका इंस्टीट्यूट महाराष्ट्र में है तो जरा सांगली में जाके अग्रणी नदी को देखो, महाकाली नदी को देखो, पूरी नदी बहती है पूरे साल। राजस्थान में अरवरी, रूपारेल, सरसा, भगानी, जहाज वाली, साबी, महेश्वरा और शेरनी, अरे जहां साल भर में इतनी बारिश होती है वहां नदी कैसे रिजुनेट हो सकती है? तुम्हारे बंबई वाले लोग ना भगवान के लाडले बेटे होके बिगड़ गए हैं सब। तुम्हारे पास इतनी बारिश होती है, इतनी 1500 mm बारिश है, इतनी बारिश होती है साल भर में, और मेरे पास कितनी होती है? इतनी सी होती है। हमने इतने से पानी में अपने को सरवाइव किया, विदाउट केमिकल फर्टिलाइजर, विदाउट पेस्टिसाइड और विदाउट इरिगेशन। हमारी जो नदी की पार्लियामेंट बनी, उस पार्लियामेंट ने डिसाइड किया कि कम पानी में अधिक से अधिक हम कैसे उत्पादन करेंगे, और ये नई पार्लियामेंट नहीं है, 30 साल पुरानी पार्लियामेंट, इसका नाम है अरवरी संसद, पूरी नदी की संसद बनी। इसलिए आपको एक तरफ कंजर्वेशन और दूसरी तरफ डिसिप्लिन यूज ऑफ वाटर, और यू कैन से स्किल डेवलपमेंट इन एफिशिएंट यूज ऑफ वाटर, ये जो टिस संस्था है इसका जो इंपॉर्टेंट रोल है आज की तारीख में वो ये है कि एक वाटर लिटरेसी की मूवमेंट चलाए, जिससे लोगों को समझ में आए
कि यदि पानी नहीं होगा तो अभी भारतीयों को क्लाइमेटिक रिफ्यूजी नहीं कहते हैं यूरोपियन, अभी वो अफ्रीकन्स को और मिडिल ईस्ट वाले लोगों को ही क्लाइमेटिक रिफ्यूजी कहते हैं। पर सुब्रमण्यम साहब, मेरी आत्मा रोती है, अगले 10 सालों में यदि सरकार नहीं संभली तो हिंदुस्तानियों को भी क्लाइमेटिक रिफ्यूजी बोला जाएगा। यूरोप के लोग कहेंगे मजबूरी में आए हैं, लाचार हैं, बेकार हैं, बीमार हैं, इसलिए आए हैं। अभी तो हिंदुस्तानियों को ये कहा जाता है कि यार ये बेचारे अच्छे लोग हैं, पैसा कमाने आए हैं, हमें टैक्स दे के हमारी इनकम बढ़ाते हैं, इसलिए इनको प्यार से रखो, ये हमारी काम की कामधेनु गाय है। अभी भारत के लोग यूरोप के लोगों के लिए कामधेनु गाय है, हम उनको कमा के देके आते। लेकिन यदि हम भी बेपानी होके उजड़ेंगे, यदि हम भी क्लाइमेटिक रिफ्यूजी बनेंगे, तो हमारे बारे में भी वही सेंटेंस बोला जाएगा जो यूरोप के लोग अफ्रीकन्स के बारे में बोलते हैं। इसलिए हमें जरा ये देखना पड़ेगा कि हम कैसे अपनी जिंदगी को बेहतर बनाए। तुम देखो हमारी ये नदियां कैसे सूखी, ये जो कुआ है, इस कुएं ने सब सरफेस को ओवर एक्सट्रैक्ट किया, तो सब सरफेस का पानी खत्म हो गया। ये जो ट्यूबवेल है, इसने यहां तक का अंडरग्राउंड पानी को एक्सप्लॉइट किया। ये जो बोरवेल है, इसने डीपर अंडरग्राउंड एक्वीफर को यहां तक किया। और ये जो सबमर्सिबल है, इसको कहते हैं हमारे यहाँ पाताल तोड़ लेवल तक सारा खानी किया। तो जब पानी नहीं होगा तो नदी में पानी कैसे आएगा? और इसकी बहुत सिंपल साइंस है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जहां भी पानी बरसे वहां उसको, जब पानी की बूंद पड़ती है तो मिट्टी को साथ लेके दौड़ के चलती है, तो वो दौड़ के नहीं चले, उसको रेंगना सिखाना है। तो हमने उस पानी को बीच में जो गली है पहाड़ियों में छोटे छोटे चकने बना के चल रेंगना सिखाया। पर जहां हमें धरती का अंडरग्राउंड एक्वीफर खुला मिला, वहां हमने उस पानी को रोक के धरती के पेट में बैठाया। जरा टिस के बच्चे इस साइंस को समझ लें, ये साइंस विद सेंस है, ये साइंस विद कॉमन सेंस है, ये साइंस तुम्हारी कैलकुलेशन और इक्वेशन वाली नहीं है। क्या कहते थे हमारे गांव के लोग, जब पानी बरसता है तो दौड़कर चलता है, उसको रेंगना सिखा दो, जब वो रेंगने लगे धरती का खुला पेट देखकर उसको बैठा दो, फिर ना लगेगी नजर सूरज की, फिर ना लगेगी नजर सूरज की। जब तुम्हारा अकल पूरे दिन आए तो पानी को निकाल के जीवन चला दो। तो हमारे लोगों ने वही किया। अब इसका कॉन्ट्रैक्ट जरा तुम देखो क्या हुआ, स्लोइंग डाउन इज अ बेटर रिसर्च मेथड देन ऑब्स्ट्रक्शन। यस यस सर, यू आर एग्जैक्टली राइट। ये जो फोटोग्राफ है ये 20 फरवरी 1985 का है, और ये सड़क नहीं है, ये नदी है, पर इसको नदी को सड़क की तरह काम लेते थे लोग। ये फोटोग्राफ जो है ये उसके 15 साल बाद का है। देखो जरा पहाड़ का रंग देखो, ये भी 20 फरवरी का है, ये जुलाई या अगस्त का नहीं है। 20 फरवरी सुबह 11 बजे, इसको कहते हैं फोटो पॉइंट मॉनिटरिंग। वो कैमरा वही होना चाहिए, आदमी वही होना चाहिए, टाइम वही होना चाहिए, अलग टाइम के लिए फोटो में आप फोटो पॉइंट मॉनिटरिंग नहीं दिखा सकते। अब तुम ये बताओ कि ये फरवरी का फोटो है, इसकी क्या गारंटी है? जरा दिमाग लगा के बताओ जल्दी से, बोलो ना जोर से, बोलो ना, तुम राइट आंसर दे रहे हो। ये जो सरसों है ये फ्लावरिंग फरवरी में ही होती है, और फरवरी में थोड़ी हल्की सी सर्दी होती है, कपड़े कपड़े किए हुए हैं, शहर में जा रहे हैं रोजी रोटी की तलाश में सड़क के रास्ते। सेम रिवर, ये नीचे का हिस्सा है, वो पेट तब उतना बड़ा था जब काम इसमें शुरू हुआ, फिर ये डैम बनने के बाद मॉइस्चर बढ़ा और पेट बढ़ गया, कैनोपी बढ़ गई बहुत तेजी से। तो पानी जो है वो धरती का चेहरा बदलता है, साथ ही साथ लोगों का चेहरा बदलता है। पानी पानी से लोगों के बीच में प्रेम बढ़ता है,
जहां पानी नहीं होता वहां बहुत लड़ाइयां होती है, वो तेलंगाना हो, आंध्रा हो, हमारा बुंदेलखंड हो, सबसे ज्यादा टेंस उन जगह पर होता है जहां पानी नहीं होता। पानी की कमी के कारण टेंस बढ़ता जाता है, इसलिए हमें, हाँ ये फोटो जरा देखो ध्यान से, 2015 में जब मुझे वाटर नोबल प्राइज मिल रहा था तो मेरे खिलाफ पूरी दुनिया से 1500 पिटीशन थी। सोचो क्यों थी? साहब एक नाला बनाओ बड़ा जंगल बन जाए, छोटा सा नाला बनाओ जी आजू बाजू में बड़ा जंगल ही बन, बड़ा जंगल बन जाता है। तो जरा बताओ कि मेरे खिलाफ 1500 पिटीशन क्यों थी? क्योंकि मैं वाटर साइंटिस्ट नहीं था, क्योंकि मैं किसी यूनिवर्सिटी का वाटर साइंटिस्ट नहीं था, मैं आयुर्वेद का और हिंदी का पोस्ट ग्रेजुएट था। तो उन्होंने कहा कि ये जो पुरस्कार है ये तो साइंटिस्टों को मिलता है, ये इसको कैसे मिल सकता है। पूरी दुनिया से मेरे, तो भारत सरकार ने कमीशन बनाया और उन्होंने, ये जो कमीशन था ये नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर हैदराबाद, इसके डायरेक्टर जनरल होते थे सीएच झा, उनकी अध्यक्षता में बढ़ा। इन्होंने 4 महीने के अंदर, वैसे तो ये बहुत बड़ी रिपोर्ट है लेकिन ये लाइन पढ़ लीजिए क्या लिखा है इसमें, कोई पढ़ के सुनाइए। नेचुरल वेजिटेशन, एग्जैक्टली, नॉट अफॉरेस्टेशन, एग्जैक्टली, ग्रीनरी बढ़ गई है और वो विजुअली दिखती है क्योंकि क्योंकि इनके पास तो रिमोट सेंसिंग के पुराने बहुत सारी स्लाइड्स थी ना इसरो के पास, तो ये जो लाल है ये ग्रीनरी है, तो ये जो फर्क है, हमने काम किया लेकिन तुम्हारे काम की रिकग्निशन जब तक कोई साइंटिस्ट ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट साइन नहीं करते ना तब तक नहीं होती। काम तो हमारे लोगों ने किया था, हमारी कम्युनिटी ने किया था, उसको क्या साइंटिस्ट की रिपोर्ट की जरूरत थी। पर भारत सरकार ने जब ये रिपोर्ट भेजी तब वो, मैं तो उसको जानता भी नहीं था, मुझे इस अवार्ड के बारे में कुछ पता नहीं था। और इस वेजिटेशन के वजह से पानी अपने आप स्लो डाउन होता है। हाँ बिल्कुल, और ये जो वेजिटेशन है ये एटमोसफेयर में से कार्बन का सिक्रेस्टेशन करता है और उस कार्बन को मिट्टी में डिपॉजिट करता है, तो मिट्टी की हेल्थ ठीक होती है, एटमोसफेयर की हेल्थ ठीक होती है। दोस्तों ये काम आपको गांव से शुरू करना होगा और गांव से आपको नेचुरल बाउंड्रीज को फॉलो करना पड़ेगा। रिवर, नेचुरल बाउंड्री जो है वो रिवर है, रिवर बेसिन है। हमने यही किया और उसका परिणाम ये हुआ कि ये जो काम था इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है, जब हमारी नदी बहने लगी तो सारे शहर से लड़के वापस जाके गन्ना बोने लगे। मैंने बहुत समझाया, अरे गन्ना मत बो, ये नदी फिर सूख जाएगी, फिर मर जाओगे, फिर बेपानी हो जाओगे। राजेंद्र सिंह जी गवर्नमेंट क्रॉप पैटर्न को कमोडिटी मार्केट से लिंक करते हैं। एग्जैक्टली सर, यू आर राइट, एग्जैक्टली। तो क्या हुआ, उस जमाने में हमारे गांव के लड़कों की कोई शादी नहीं करता था, लड़के सब कुआरे रहते थे, दो चार एक आधा कोई बड़ा आदमी होता था उसके लड़कों की शादी हो जाती। जहां पानी नहीं होता वहां कोई भी बाप अपनी बेटी को नहीं देना चाहता ऐसे घरों में। तो हमारा इलाका बेपानी था इसलिए सब लड़के ज्यादातर कुआरे थे, शहर वहर में चले गए थे। लेकिन जब पानी आया तो हमारे इलाके की सब लड़कों की शादी होने लगी, सब लड़के सब अपनी लड़कियों को हमारे इलाके में देने लगे। तो फिर हुआ ये कि ये जो लड़के थे ये तो गन्ना बेचने चले जाते थे और लड़कियां बेचारी फिर घर में आके नहीं रहती थी। तो मैंने इन लड़कियों को अपने आश्रम में बुलाया, मैंने कहा तुम आओ तुमसे बात करनी है। तो ये सब लड़कियां हमारे आश्रम में आई तो मैंने उनसे पूछा कि भाई इन लड़कों ने तो अपना धंधा चुन लिया, फिर दोबारा शहर से आए थे भी शहर में जाके गन्ना बेचने लगे, तुम क्या करोगे? तो कहा हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, हम दिन भर चिड़िया उड़ाते रहते हैं। क्योंकि हमारी पार्लियामेंट ने एक डिसीजन दिया था, हमारी जो इलाके की पार्लियामेंट थी, कि जो 1 बीघा गन्ना बोएगा उसको 4 बीघे चने बोने पड़ेंगे। वो कंपनसेटरी रेन पैटर्न हम लोगों ने डिसाइड किया था।
और चनों में चिड़िया बहुत लगती है, तो लड़कियां बेचारी दिन भर चिड़िया उड़ाती थी। तो मैंने कहा तुम एक काम करो, जरा हिम्मत करो और इन सारे पतियों को कह दो कि अब के तने गन्ना बोया तो बाप करने के मैं तेरे घर नहीं रहूंगी। तो इन लड़कों को डर तो था ही, क्योंकि ब्याह मुश्किल से हुए थे, तो फिर ऐसा ना हो जाए ये भगी जाए। आपको जान के ताजुब होगा, आज मेरे इलाके में एक भी खेत में गन्ना नहीं है। हमारी बहुओं ने हमारी बहुत मदद की, सबने मिलकर ये डिसाइड किया कि अब गन्ना नहीं बोने देंगे। आज की तारीख में आप जरा आके देख सकते हैं, एक भी खेत में गन्ना नहीं है और इतनी अच्छी फसल खड़ी है। बारिश नहीं हो तो भी, क्योंकि अंडरग्राउंड एक्वीफर रिचार्ज हो गए, तो हमारे जो वाटर बैंक है वो बहुत प्रॉस्परस हो गए हैं। यदि 2-3 साल बारिश भी नहीं हो तो भी पानी रहेगा। ये जो प्रॉस्पेरिटी है वो पानी के साथ आई, और वो इसलिए आई कि हमने ये जो लिंक क्रॉप पैटर्न विद रेन पैटर्न, हिंदुस्तान में ज्यादातर पानी हमारा करीब करीब 90% और कुछ राज्य में 85% और कुछ राज्यों में 60% खेती पे खर्च होता है। हम उसको थोड़ा कम कर सकते हैं इक्वल उत्पादन, लेकिन ये जो रेन पैटर्न है, इस रेन पैटर्न के साथ हमें क्रॉप पैटर्न को लिंक करना पड़ेगा। और क्लाइमेट चेंज के कारण अभी किसानों को सुब्रमण्यम साहब अपने ये रेन पैटर्न का अंदाज ही नहीं होता। पहले उनको अंदाज होता था कि कैसे होगा, कब बारिश होगी, कभी सीड सोइंग करते थे। आजकल किसानों को अपने रेन पैटर्न का अंदाज ही नहीं है, और हिंदुस्तान की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो उनका रियल रोल है कि वो एग्रीकल्चर को जो क्रॉप पैटर्न है किसानों को मदद करे, ये बताएं कि अब रेन पैटर्न कैसे होंगे, साइंटिस्टों को भी पता नहीं। इसलिए अब गांव के लोग उजड़ रहे हैं, अब गांव में बहुत डिस्प्लेसमेंट है, क्योंकि लेकिन हमारे इलाके में नहीं है, हमने रिवर्स माइग्रेशन किया। जो लड़के गांव छोड़ के चले गए थे, सुब्रमण्यम साहब दिस इज माय प्राइड आई कैन से फ्रंट ऑफ यू, 17 लाख युवाओं को खेती में रोजगार दिया। सर एक बात है, आप गडकरी साहब को बताइए जी, इट्स अ बेटर मेथड देन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, यस, फॉर उनको कन्विंस कर लीजिए। अब ठीक है, पता नहीं वो मुझसे कन्विंस होंगे कि नहीं होंगे। खैर अभी हम लोग जरा, क्योंकि आज जो बहन जी ने, सालनी बहन ने हमारी जिम्मेदारी दी है, उस बात को ही पूरी करते हैं, भी उसको छोड़ देते हैं। गडकरी वडकरी को कभी पकड़ लेंगे, वो उसके लिए बहुत, उसको पकड़ने के मौके बहुत है, लेकिन ये बात आज तुम्हें जरा कंप्लीट करनी है। तो हमें यदि भारत को, भारत की, भारत देश को यदि प्रॉस्परस रखना है, तो हमारे जो इरोजन है, इरोजन के कारण जब बारिश आती है ना, तो ऊपर की मिट्टी नदी में सिल्ट हो जाती है। जहां से इरोजन होता है वहां ड्राउट आ जाता है, जहां ये मिट्टी नदी में सिल्ट होती है वहां नदी का लेवल ऊपर आता है, दोनों तरफ बाढ़ आ जाती है। तो यदि इस कंट्री को ड्राउट एंड फ्री बनाना है, तो हमें ये सड़क को समझने की जरूरत है कि इंडिया में इरोजन की रेशो क्या है। ये जो इरोजन और सिल्टिंग की रेशो है, इसके कारण भी हमारा ड्राउट एंड फ्लड बढ़ रहा है। इस ड्राउट एंड फ्लड को सॉल्यूशन बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल, फ्लो को स्लो करना। यदि हम फ्लो को स्लो कर दें, तो हमारा इरोजन और सिल्टिंग दोनों करीब करीब 95% रिड्यूस हो जाएगा। कंप्लीट रिड्यूस नहीं होगा सर, देयर इज मोर ऑफ डेवलपमेंट प्लानिंग जी एंड लेस ऑफ डेवलपमेंट एजुकेशन। एजुकेशन, वी डोंट वांट प्लान्स, द कम्युनिटी विल मेक इट्स ओन प्लान्स। यस, सो हमारे इलाके में तो 1300 गांवों ने, 1300 विलेजेस ने अपनी प्लानिंग की और कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज वाटर मैनेजमेंट करके ग्लोबल प्रॉब्लम है, कि ग्लोबल प्रॉब्लम क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग, इसका लोकल सॉल्यूशन दिया। ये जो लोकल सॉल्यूशन है, ये मैं आपको अभी समझाने वाला हूँ, ये लोकल सॉल्यूशन कैसे हुआ। देखो ये मेरे गुरुजी हैं, ये अनपढ़,
ये अनपढ़ थे बिल्कुल, प्लीज माई टीचर, प्लीज माई गुरु मांगू काका, इसने मुझे सिखाया। मांगू काका जब इस दुनिया से जा रहे थे, वो 95 साल के हुए थे तब, तो एक गीत गाते थे। क्या गीत था? मैं दो बार नहाता था, अब दो बार नहाता हूं। पहले वो होली और दिवाली के दिन साल में दो बार नहाता था, अब वो दिन में दो बार नहाता है। सुबह जब वो जाता है ना अपनी गाय भैंस चराने, तो अपनी ये धोती और कुर्ता बाहर निकाल देता है, धोती को मार फेंक चुक लगाता है तालाब में, नहा के 2-3 बार ऐसे करके बाहर आता है और इस धोती को बदल देता है, कुर्ता वो हुई है, इनके जंगल चला जाता है। फिर शाम के वक्त भी ये करता है, 2 धोती 1 कुर्ता। इससे वो बिना साबुन बिना तेल, और उसके चेहरे की चिकनाई मेरे चेहरे से ज्यादा चिकनी थी। जब वो बुढ़ापे में गया तब भी उसके चेहरे की चिकनाई मेरे से ज्यादा थी, तो वो साबुन वाबुन कुछ यूज नहीं करता, तो मजे में रहता था। विलेज प्राइड, यस, दैट इज द विलेज प्राइड। थैंक यू वेरी मच। सो मुझे ये कहना है आप लोगों को कि यदि आप धरती का चेहरा बदलता हुआ देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। ये नीमी गांव है, नीमी गांव के सारे लोग जयपुर की ट्रांसपोर्ट कंपनीज में बेलदारी करते थे, कमर पे बोरी रख के ट्रक लोड करते थे सारे लोग। अभी वो सब्जियां इतनी पैदा होती हैं उस पूरे इलाके में कि जयपुर के ऑपरेटर्स को अब वही लोग रोजगार देते हैं। आपको समझ में आया मैं क्या बोल रहा हूँ? मेरी हिंदी आपको समझ में आ रही है कि नहीं? मैंने आपसे पूछे बिना हिंदी में बोलना शुरू कर दिया, क्योंकि हिंदी मेरे दिल की भाषा है और अंग्रेजी मेरे दिमाग की भाषा है, तो मुझे दिमाग नहीं लगाना पड़े इसलिए मैंने वो सहारा ले लिया। तो मैं आपसे दिल से बात कर रहा हूँ, दिमाग से नहीं। हाँ, तो अब आपको कितनी समझ में आ रही है मुझे मालूम नहीं, बट मेरी हिंदी तो सरल है, समझ में आनी चाहिए, नहीं तो स्लाइड देख के भी आ सकती है। दोस्तों, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ आपको कि ये जो धरती का चेहरा है ये बदल गया। अभी तो हरियाली आ गई और जो लोग कभी मजदूरी करते थे वो मजदूरी देने के लायक बन गए, लेकिन ये इसलिए पैदा हो इसलिए हुआ, ये जो हमारी ग्रीन रिवॉल्यूशन है ये बिल्कुल अलग है। ये ग्रीन रिवॉल्यूशन विद नेचर है। हमने हमारे MS स्वामीनाथन साहब ने स्त्रियों से अपनी खेती का उत्पादन घटता है वगैरह वगैरह, जंगल वंगल सब साफ करवाए और फिर केमिकल फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड मशीन सब आई। तो मैं इतना मानता हूँ सुब्रमण्यम साहब आपकी बात का रेस्पेक्ट करते हुए, कि वो जमाना था जब स्वामीनाथन जी ने थोड़ा अन्न का उत्पादन करके हमें सेल्फ सफिशियंट बनाया, बिल्कुल आपके टाइम में, आपके टाइम में, यस। सो दैट इज आई हैव रेस्पेक्ट, बट वो समय तब था। अब वो ग्रीन रिवॉल्यूशन नहीं चल सकता। अब तो आपको ग्रीन रिवॉल्यूशन करना है तो जंगल के साथ खेती करनी पड़ेगी, पेड़ों के साथ खेती करनी पड़ेगी। जहां हमारे पेड़ होते हैं वहां एवोपरेशन लॉस बहुत कम होता है, ट्रांस एवोपरेशन जो पत्तियों से होता है वो भी उसमें रुक जाता है, और कम पानी में भी बिना इरिगेशन के हमारी फसलें अच्छी होती रहती हैं, इसलिए हम पेड़ों के साथ खेती करते हैं। सारी खेती हमने जहां जहां हमारे खेती हो रही है पेड़ों के साथ है, हमने पेड़ों को नहीं काटने दिया। तो इसलिए ये देखना पड़ेगा। अब तुम 3 मिनट के लिए जरा सीरियसली ये स्लाइड देख लो। ये बात है 1980 के दशक में, ये जो सूरज है ये लाल गर्मी जब समुद्र के ऊपर डालता है तो समुद्र के खारे पानी को डीसेलिनेट करता है, और डीसेलिनेट करके H2O में बदलकर H2O गैस आपके क्लाउड्स को बना देती है। तो वो जो क्लाउड्स हैं वो क्लाउड्स मोस्टली ग्रीन हीट की तरफ जाते हैं, रेड हीट इधर आई, और जब समुद्र सूरज की रेड हीट इसके ऊपर पड़ती है तो इसमें जो पत्तियां हैं वो जड़ों में से पत्तियों से ट्रांसवोपरेट करके उसके अंदर भी हीट होती है। तो मैंने इसको ब्लू हीट किया, कहा जो समुद्र के खारे पानी को एवोपरेट करके H2O बना उसको मैंने नाम दिया ब्लू हीट, और जो जंगल से हीट पैदा हुई उसको नाम दिया ग्रीन हीट। तो
इस प्लेनेट को यदि सिंपली हम करके समझने की कोशिश करें तो इस प्लेनेट को चार तरह की हीट चलाती है। बेसिकली तो एक ही हीट है जो सूरज से आती है, और जब वो सूरज से निकलती है तब उसमें कोई गैस नहीं होती, वो हीट होती है, अल्ट्रा हीट होती है। लेकिन जैसे जैसे एटमोसफेयर में आने लगती है उसका करेक्टर बदलने लगता। तो ये जो हीट है उस जमाने में तरुण भारत सिंह यहां काम करना शुरू किया था। एक बहुत ही ऑनेस्ट चीफ जस्टिस थे, ग्रेट ऑनेस्ट चीफ जस्टिस, उनका नाम था जस्टिस वेंकट चलैया, और मेरे वकील का नाम था राजीव धवन। ये दोनों अभी भी लाइव हैं, जिंदा है, राजीव धवन भी और जस्टिस वेंकट चलैया भी। तो मैंने राजीव धवन से कहा कि भाई जहां ये माइनिंग हो रही है वहां मैं पानी का काम करता हूं, तो सारा पानी माइंस में चला जाता है, मेरे किसानों को कोई फायदा नहीं होता। तो उसने कहा ये बात तुम्हारी नहीं चलने वाली है, कोर्ट में तो कानून चलता है। पर राजेंद्र सिंह जी क्लाउड को रोकने वाला पहाड़ को भी तोड़ रहे हैं। हाँ एक्चुअली वही तो मैं कह रहा हूं इस बात में। तो उस जमाने में दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात, ये चार राज्यों में है अरावली, और तुम जानते हो सेकंड नंबर का ओल्डेस्ट माउंटेन है, सेकंड नंबर का इस दुनिया का, 28,000 खदानें थी। और उन 28,000 खदानों के कारण क्या हो रहा था कि ये जो रेड हीट है, जब वो माइनिंग एरिया में सूरज की गर्मी पड़ती है तो ये जो उसकी हीट है ये रेड हीट की ऊपर आती है और बादलों को ऊपर उठा देती। तो उस जमाने में जो मैंने आपको गीत सुनाया ना अभी, और मुझे सुनाएगा, मैंने एक गीत सुनाया था तुम्हें, क्या था बोलो, बादल रूठ गए। बहन जी ने बिल्कुल ठीक कहा, वो गीत था बादल तो आते हैं हर साल मेरे गांव में, पर बरसते नहीं है वो, रूठ कर चले जाते हैं कहां मैं नहीं जानती। ये जो हीट है, इस हीट के कारण ये जो क्लाउड यहाँ बरस गया आपके ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट में, जो हमारे राजस्थान में आता है वो यहां तक आते आते ऊपर उठ जाता है और हवा के दबाव में आगे निकल जाता है बिना बरसे। तो फिर हमने क्या किया, हमने फिर ये जो पूरा विंडी है इसके साथ में वाटर बॉडीज को एक सीरीज में बनाना शुरू किया। उस जमाने में लोग मुझे पागल कहते थे, राजेंद्र पागल है, बारिश तो होती नहीं है, ये पता नहीं है ये जोड़ क्यों बना रहा है, बारिश ही नहीं होती तो इसका फायदा क्या होगा। तो मैंने कहा यार पहले बर्तन तैयार करो फिर बारिश को लेके आएंगे। तो कहते थे तू पागल है क्या यार, बारिश किसी के कहने से आती है क्या। मैंने कहा बारिश आएगी, देखो बारिश हम कैसे लेके आए। जो यहाँ पूरा जंगल में सरिस्का का जंगल है 1148 स्क्वायर किलोमीटर, वो पानी सारा बह के बेकार ऐसे ही चला जाता था, उस सारे पानी को हमने अपनी वाटर बॉडीज में डाइवर्ट कर दिया। तो हमारी 20% वाटर बॉडीज भरने लगी, भरने से कुएं रिचार्ज होने लगे, कुएं रिचार्ज होने लगे तो खेती होने लगी। तो फिर जब ये खेती होने लगी, देखो जरा ये जो रेड हीट है गायब हो गई, और इसका इस एरिया का ट्रांस एवोपरेशन और हमारी वाटर बॉडीज का एवोपरेशन, इसमें बहुत ही माइक्रो क्लाउड फॉर्मेशन शुरू हुआ, वेरी माइक्रो क्लाउड। माइक्रो क्लाउड्स आने से ये जो मैक्रो क्लाउड्स हैं जो अरेबियन सी से आ रहे हैं वो उनको दोनों को पकड़ने लगे। माइक्रो क्लाउड भाई, कोई नमी होगी तब तो दूसरों को पकड़ोगे ना, आपके अंदर कुछ होगा नहीं तो कैसे पकड़ोगे। तो ये जो क्लाउड्स थे माइक्रो क्लाउड्स, उन्होंने मैक्रो क्लाउड्स को पकड़ना शुरू किया और ये दोनों मिलने लगे। इन दोनों के मिलने से देखो क्या हुआ, नेक्स्ट बारिश होने लगी, नेक्स्ट। अब तुम्हारा इम्तिहान है इस हाउस का, बताओ इस स्लाइड में क्या समझ में आ रहा है। देखो यार मैं ऐसा प्रोफेसर नहीं हूं कि प्रवचन दे के चला जाऊं, मेरा काम प्रवचन देना नहीं है, मेरा काम है जो बात मैंने की वो मैं तुमसे सवालों में पूछूं। तो जरा बताओ ये स्लाइड देख के आपको क्या समझ में आ रहा है। और हमारी वीसी साहब जो हैं सालनी बहन जी, वो आप सबको जरा वाच करेंगी और मैं उनको बताऊंगा कि मैं किसको कितने नंबर दे रहा हूं। अब तो मैं टीचर हूं ना, तो अपनी क्लास में टीचर काम करूंगा। जरा बताओ
क्या समझ में आ रहा है आपको? आप पढ़ के भी समझ सकते हो और देख के भी समझ सकते हो। यदि अनपढ़ किसानों की ये मीटिंग होती ना तो अब तक किसान बोल उनको क्या समझ में आया। तुम पढ़े लिखे लोग हो इसलिए शर्माते बहुत हो, और तुम लोगों को डर भी बहुत लगता है कि हमारा सवाल हमारा जवाब गलत ना हो जाए। वेरी गुड, हाँ वेरी गुड, की ताली तो बजाओ यार। तो इसने बहुत सिंपल जवाब दिया कि ग्रीन डी बढ़ गई, तो मैं इनको 20 मार्क्स देता हूं 100 में से, 20 मार्क्स। चलो अगला बताओ। यस वेरी गुड, इनको 60 मार्क्स देता हूं, क्योंकि इन्होंने सही बात कही कि ये जो रिफ्लेक्शन है वो रिफ्लेक्शन जो पहले हीट सीधी जमीन पे आती थी वो रिफ्लेक्ट होके जितनी जमीन को चाहिए उतनी हीट जमीन पे आ रही है, जो ज्यादा हीट थी रेड हीट वो वापस जा रही है। वेरी गुड, इसके नाम की ताली जोर से बजा दो एक बार। ठीक है, और कोई अंदर आ जा रहा था वो रिफ्लेक्ट हो रहा था, हाँ। तो उसके कारण और भी मतलब प्लांट्स और भी ज्यादा ग्रो कर रहे थे, क्योंकि इंफ्रारेड उसको क्या बोलते हैं इंफ्रा, तो उसके कारण जो वहाँ के इरिगेशन ये क्या बोलते हैं फोटोसिंथेसिस वगैरह प्रोसेस और भी स्पीड हो गया, हाँ। और भी बढ़िया से होने लगा। वेरी गुड, लेकिन इनको नंबर देता हूँ 30 तो में से। क्यों? क्योंकि ये इन्होंने जो बात कही है वो बिल्कुल ठीक है, पर बात बहुत कमजोर है। ये तो दिख रहा है कि भाई जब ग्रीन हीट हुई तो यस, वेरी गुड, इनके भी 70 मार्क्स बनते हैं भाई। देखो इन्होंने पूरी प्रोसेस को ट्रांस एवोपरेशन के साथ जोड़ दिया जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। चलिए गुड, दर्द से का बुखार कम होगा। अरे वाह, अपने बुखार भी कम होगा। बिल्कुल, धरती का बुखार कम होगा तो मौसम का मिजाज ठीक हो जाएगा और हमारा भी दिमाग ठीक हो जाएगा। धरती का भी दिमाग ठीक होगा और धरती का बुखार भी ठीक होगा। धरती का बुखार कम होने से धरती का मिजाज ठीक हो जाता है। गुड, जरा उनके नाम की ताली तो बजाओ भाई, ऐसा क्या? वंडरफुल वंडरफुल, वेरी गुड। यस, अभी बहुत चीज बाकी है, अभी जो बेसिक्स है, बैक टू द बेसिक्स की तरफ अभी तक एक भी आंसर नहीं आया। जरा सोच के बताओ, बहुत कुछ बाकी है आपके पास। माइनिंग बंद हो गया, माइनिंग तो हमने 91 में बंद कराया, और उस जमाने में जो सरकार थी वो जरा हमसे डरती थी, तो उन्होंने उसके साथ साथ एक कानून भी बनाया, उसका नाम है अरावली प्रोटेक्शन एक्ट। 7 मई 1992 का अरावली प्रोटेक्शन एक्ट पूरे हिंदुस्तान में नहीं पूरी दुनिया में फेमस है। वो केस मैंने सुप्रीम कोर्ट में 1988 में फाइल किया था, 1991 में मैं जीत गया, फाइनल जजमेंट हो गया, लेकिन एक्ट बनने में एक साल लग गया। 7 मई 1992 को अरावली प्रोटेक्शन एक्ट बन गया। यस सर, अल्टीमेटली क्लाउड फॉर्मेशन बढ़ गया है। क्लाउड फॉर्मेशन बढ़ गया तो बारिश भी बढ़ेगी वहां पर। वेरी गुड, आपने देखा कि जो वहां की धरती पे जो माइक्रो क्लाउड थे वो मैक्रो क्लाउड को अपने साथ जोड़ रहे थे, इसलिए बारिश का जो पैटर्न है वो बदल गया, बढ़ गया। गुड, बहुत अच्छा। यस यार, इनके नाम की तो ताली बजा दो। इसने बिल्कुल सॉलिड बात कही है कि ये जो पूरी सिनेरियो पूरी कहानी जो आपने सुनी उस कहानी का बेस तो यही है। ग्राउंड वाटर रिचार्ज हुआ, रिवर्स माइग्रेशन हुआ, रिवर्स माइग्रेशन से आके लोग खेती करने लगे, खेती करने के कारण जो रेड हीट आती थी वो ग्रीन हीट में चेंज हो गई, और ग्रीन हीट और ब्लू हीट दोनों ने मिलकर येलो हीट बना दी। दिस इज आंसर, इसको तो 100% मार्क्स दे सकते हैं। वंडरफुल, गुड, वेरी गुड। एक बात बताइए जी, एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम में
लेबर को इनकम में क्यों नहीं लगाते हैं? अब ये थोड़ा सरकार से पूछने का सवाल है सुब्रमण्यम साहब, इसका जवाब आपके पास मुझसे ज्यादा है। यस गुड गुड गुड, चलो जल्दी 2-3 मिनट में खत्म करो इसको, बहुत टाइम हो गया। नहीं, आगे ना जाओ, आगे मत जाओ, मैं तुम्हें कुछ 2-3 चीजें और बता दो, बहुत खास चीजें रह गई हैं। यस तरीका निकाला गया हम कम्युनिटी के थ्रू निकाला गया जो कार्यक्रम है वो आगे तक के प्रोसेस करके उन्हीं के लिए भी बना रहे हैं, तो उनका साथ में जुड़ना बहुत जरूरी होता है। सुंदर, आपको समझ में आया क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि अभी भी यदि इंडिया को सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ जाना है, आत्मनिर्भरता अडानी का बजट बढ़ने से नहीं आएगी, आत्मनिर्भरता जो इसने जवाब दिया उससे आएगी, कि इंडियन कम्युनिटी को सेल्फ रिलायंस और कॉन्फिडेंस और उसको डिग्निटी के साथ अपनी गांव में जीने का गौरव मिल जाए तो हमारा कंट्री फिर से गुरु बन जाएगा दुनिया का। ना नॉट ओनली आत्मनिर्भरता, हम दुनिया को सिखाने के लायक बन सकते हैं, लेकिन हम दुनिया को सिखाने के लायक बनेंगे नेचर में, दुनिया को सिखाने के लायक हम इकोनॉमी और उसमें तो थोड़ा पीछे ही रहेंगे। हमारे पास जो विजडम है वो ह्यूमन काइंड और नेचर की जो इंटीग्रेशन है, जो रिलेशनशिप है, वो सबसे ऊंची है दुनिया में। इसलिए यदि आप कहते हैं कि हमें विश्व गुरु बनना है तो फिर इनकी बात पे जाना पड़ेगा। हमें कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट को रेस्पेक्टफुली जगह देनी होगी। थैंक यू वेरी मच, वेरी गुड। यस बस 2 चीजें और बची है, कोई दे दे तो फिर हम आगे चले जाएंगे। देयर कैन बी ए नेचुरल रिसोर्सेज रिवाइवल मूवमेंट। जी नेचुरल रिसोर्सेज रिवाइवल मूवमेंट, यस पीपल्स मूवमेंट, कम्युनिटी मूवमेंट, कम्युनिटी नेचुरल रिसोर्स पॉसिबल रिजुविनेशन बाय कम्युनिटी मूवमेंट। सो इट शुड बी ए नेशनल मूवमेंट ऑल ओवर द कंट्री। वेरी गुड। अरे जरा ताली तो बजाओ यार, एक अच्छी बात कही उन्होंने। चलो आगे बोलो। सर ये जो साइकिल शुरू हुआ उसकी वजह से एक प्रॉपर साइकिल आगे बढ़ना शुरू होगा, जिसकी वजह से ग्रीन एनर्जी या आप कहें हरियाली या पानी की जो कमी है आगे वो धीरे धीरे पूरी होती जाएगी, और जो क्लाउड फॉर्मेशन है वो आगे के एरियाज में और बढ़ता जाएगा। तो बेसिकली जो सूखा या पानी की कमी आगे क्षेत्रों में है वो एक दूसरे के पूरक होते होते उसको खत्म करते चले जाएंगे। वेरी गुड, वेरी गुड। देखो अभी भी दुनिया में इस तरह के मॉडल को रीएप्लीकेट करने और स्केलिंग अप करने की जरूरत, जो भी दुनिया का टाइम टेस्टेड एक्सपीरियंस है वो अपने आप भी रीएप्लीकेट होता है, स्केलिंग अप होता है। मैं आपको जल्दी से 1 मिनट एक्स्ट्रा कहानी लेके बताता हूँ। पिछले साल अगस्त के महीने में मैं स्टॉकहोम में था, पूरी दुनिया के खासकर यूरोप के लोग रो रहे थे कि हमें तो ये ड्राउट और फ्लड को हैंडल करना नहीं आता, हम कैसे करें क्या करें। उन लोगों को ढूंढने लगे कि कौन आदमी हो जो इसके बारे में कुछ बताए, जिसने जमीन पर काम किया हो। तो आप लोगों को पता नहीं मालूम है कि नहीं, राजेंद्र पचौरी क्लाइमेट काउंसिल के चेयरमैन होते थे। मैंने उसको अपने यहाँ 2005 में बुला के कहा कि वाटर इज क्लाइमेट एंड क्लाइमेट इज वाटर, तुम तो पचौरी साहब इंडियन हो, इंडियन तो पानी को अपनी पूरी प्रकृति और लाइफ के साथ जोड़ के देखता है। तो बोला कि देखो यार राजेंद्र, तुम जो कह रहे हो वो बात ठीक है, लेकिन तुम्हें पता है मैं साइंटिस्ट किस चीज का हूँ, और यूएन ने मुझे जो अथॉरिटी दी है वो किस में दी है, मैं तो एनर्जी का और गैस का साइंटिस्ट हूँ, तो मैं तुम्हारे पानी पर नहीं बोल सकता। यू आर राइट, ही से यू आर राइट। 5 दिन मेरे साथ रहा इस पूरे इलाके में, कहता है कि मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ, बट यूएन में मैं तुम्हारी बात का एडवोकेट नहीं कर सकता, क्योंकि मैं तो साइंटिस्ट हूँ एनर्जी का, मैं तो साइंटिस्ट हूँ गैसों का, मैं उस पर बोल सकता हूँ। तो ये जो एजुकेशन है ना, मुझे गुस्सा क्यों आ रहा है एजुकेशन पे, इसलिए आ रहा हूँ कि पचौरी जैसा आदमी जो मेरी बात मान रहा है वो भी कहता है नहीं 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 राजेंद्र भाई देखो मैं पानी पे नहीं बोल सकता, क्योंकि यूएन मेरी मुझे ये जगह से हटा देगा, मुझे यूएन ने जो जिम्मेदारी दी है मैं वही करूंगा, मैं तुम्हारे वाटर इज क्लाइमेट एंड क्लाइमेट इज वाटर इस स्लोगन को मानता हूँ, स्वीकारता हूँ, पर मैं इस पर बोल नहीं सकता।
फाइनली मैं उसकी बात को खत्म करता हूं। अगस्त के महीने में पूरी दुनिया का एक कमीशन बना, उन्होंने पूरी दुनिया में ढूंढा कि धरती पर किसने ऐसा काम किया है जो ड्राउट एंड फ्लड मिटिगेशन की जो विधि है उसको कहते हैं हिंदी में बाढ़ सुखाड़ मुक्ति की युक्ति ढूंढने वाला कौन आदमी है जिसने पिछले 40 सालों में कुछ किया हो। उनको एक ही आदमी मिला, उसका नाम था राजेंद्र। और फिर उन्होंने उसी को चेयरमैन बनाया, जबकि राजेंद्र ने कहा कि देखो यार मुझे ग्लोबल एक्सपीरियंस नहीं है, मुझे केवल लोकल एक्सपीरियंस है, तो मुझे लोकल काम कर सकता हूं मैं, लेकिन मुझे ये ग्लोबल सब इतनी बड़ी संस्था का अध्यक्ष मत बनाओ। फाइनली उनके पास कोई चारा नहीं था इस बात के लिए कि यदि दुनिया को प्रैक्टिकली जमीन पर कुछ सिखाना है तो राजेंद्र सिंह ही सिखा सकते हैं। फिर मुझे भी बनना पड़ा। इसलिए मैं आपको इतना बताता हूं कि जो अच्छा काम होता है ना उसको सरकारें कितनी भी दबाती रहे, सरकारें उसको भले याद ना रखे, ना पद्मश्री में रखे, ना पद्म भूषण में रखे, ना भारत रत्न में रखे, लेकिन दुनिया याद रखती है। मेक इट अ वाटर फेस्टिवल, वो हम नवंबर में करेंगे, नवंबर के महीने में राजस्थान में करेंगे, पूरी दुनिया से लोग आएंगे नवंबर में। मैं बस अंत में आपको इतना बता दूं जो उन्होंने कहा कि अभी भी बहुत पोटेंशियल है कि भारत इस मामले में ड्राउट और फ्लड फ्री दुनिया बनाने के लिए ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज का जो चैलेंज है उसको रियली क्लाइमेट चेंज एडेप्टेशन और मिटिगेशन की प्रोसेस से कम्युनिटी ड्रिवन डिसेंट्रलाइज्ड वाटर मैनेजमेंट और नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट से प्रूव कर सकता है, दिखा सकता है दुनिया को। इस बात जब इजिप्ट में ये 27 चल रहा था तो मैंने जाके वहां जो उनका मेन, मुझे उन्होंने बुलाया था बोलने के लिए, तो मैंने कहा कि देखो भारत के पास त्रेता काल से ड्राउट से निपटने का एक्सपीरियंस है। त्रेता काल है राजा जनक का काल। राजा जनक एक अच्छा राजा था जो प्रो प्यूपिल था। तो राजा की शादी एक बहुत सुंदर महारानी से हो गई, तो महाराजा जनक अपनी रानी के प्यार में पूरा राजपाट भूल गया और महल में रहने लगा। प्रकृति की जो एंगरनेस थी, एंगरनेस ऑफ नेचर, वो बढ़ी और ड्राउट हुआ। तो प्रजा ने जाके राजा से कहा कि राजा हम जैसा आदमी तो एक औरत से प्यार करके घर में रह सकता है, पर तुम राजा हो और राजा तो सबके लिए बराबर होता है, इसलिए तुम महल में नहीं रह सकते। ये नेचर इसलिए नाराज हुई है कि तुम महल में रहने लगे हो रानी के प्यार में। राजा तो राज करने के लिए है ना, उसको तो पूरी प्रजा को देखना है। तो कहा कि राजा जनक ने पूछा कि क्या करूं, उसने कहा तुम राजमहल छोड़ो और अपनी रानी के साथ बाहर आओ और दोनों मिलकर हल चलाओ। तो राजा जनक और महारानी ने मिलकर हल चलाया, उनको पसीना आया। ये कहानी समझने की है, ये मिटिगेशन की मशीन और टेक्नोलॉजी नहीं है, ये क्लाइमेट चेंज एडेप्टेशन का वे लाइफ लाइफ स्टाइल है। नेचर के साथ जब आप पसीना बहाते हैं तो आपकी नेचर भी आपसे प्रसन्न रहती है। तो हमारा एक्सपीरियंस है ड्राउट का, त्रेता काल का, और फ्लड का है कंस के काल का। कंस नाम का एक बहुत दुष्ट राजा, वो जो कंस था उसने क्या किया कि मथुरा के आसपास का सारा घी मक्खन अपने राज में मंगा लिया। तो बहुत नाराज हुए देवता लोग, उनमें एक इंद्र नाम का मेरे जैसा आदमी था, उसका नाम था इंद्र, मेरा भी तो नाम राजेंद्र है ना। तो इंद्र ने कहा कि भाई तू जो है सारी चीजों पे कब्जा कर रहा है, ये तो ठीक बात नहीं है। तो इंद्र ने एक तो बे ऑफ बंगाल से हमारे यहाँ बादल आते हैं वहां पर, और दूसरा अरेबियन सी से आते हैं, तो इन दोनों तरफ के बादलों को आपस में टकरा दिया। इतनी बाढ़ आई कि जो पूरा गोवर्धन पर्वत भी पानी के चारों तरफ से घिर गया। पुराणों में एक झूठी बात लिखी होती है, पुराण जानते हो ना, वो झूठी बातें बहुत लिखता है। क्या लिखा है पुराण में कि कृष्ण ने पहाड़ को कन्नी उंगली पे उठा लिया। कृष्ण जैसा सदपुरुष कभी पहाड़ों को उंगली पे नहीं उठाएगा, वो भी जानता है कि जैसा मैं हूं ऐसे पहाड़ों को प्यार करेगा। इसलिए उसने कहा कि सारे ग्वाले गायों के साथ
गोवर्धन पर्वत पे ले गए, ना तो एक भी गाय मरी और ना एक भी ग्वाला मरा और बाढ़ का इलाज हो गया। और बात फ्लड कंट्रोल के लिए हाँ बांध बनाने के बदल में फ्लड वाटर्स को लेक्स में डाइवर्ट करने से क्या फायदा? उससे तो फायदा होगा ना, वो डिवाइड हो जाएगा और जो फ्लड की डेंसिटी है वो रिड्यूस हो जाएगी। फिर लेक्स ये कर नहीं रहे हैं ऐसा, फिर लेक्स को क्यों डिसेंट करते हैं? अब ये तो आप पूछो ना, आपकी पावर ज्यादा है, मेरी पावर कम है, आप पूछ सकते हैं। मैं जल्दी से खत्म करना चाहता हूँ इस बात को। ये दो बातें रह गई हैं जो मैं एक्स्ट्रा कह रहा हूँ आपको। सबसे इम्पोर्टेंट रोल था जब कम्युनिटी वापस अपने गांव में आई और कम्युनिटी ने आके खेती करनी शुरू की, खेती के कारण जो ग्रीनरी बढ़ी और जो ट्रांस एवोपरेशन बढ़ा, उससे यहाँ की हेल्थ और यहाँ का जो टेम्परेचर है वो कम हुआ और धरती का बुखार भी ठीक हुआ और मौसम का मिजाज भी सुधर गया और एक तरह से कार्बन को एटमोस्फेयर में से कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन करके मिट्टी में उसको डिपॉजिट कर दिया, जिससे फसलें अच्छी होने लगी। तो ये दो बातें तुम्हारे जवाब में थी, तो तुम सब अपने नाम की ताली बजाओ, तुमने 100% मार्क्स प्राप्त किए, धन्यवाद और कॉन्ग्रेचुलेशन। बस आखिर में एक बात कह के खत्म करता हूँ। देखो 2015 से पहले दुनिया में कोई भी क्लाइमेट चेंज की बात करते हुए वाटर की बात नहीं करता था। हम लोगों ने 2015 दिसंबर में पूरी दुनिया के 65,000 लोगों ने पेरिस की सड़कों पर यह स्लोगन दिया, वाटर इज क्लाइमेट एंड क्लाइमेट इज वाटर। 21st इसमें पहली बार ये बात स्वीकार की गई कि क्लाइमेट इज वाटर एंड वाटर इज क्लाइमेट। आप समझ गए कि ये बात हम कैसे प्रूव कर पाए। ये जो एक्सपीरियंस था हमारा, टाइम टेस्टेड धरती का एक्सपीरियंस, मेरे पास कोई रिसर्च की बड़ी बड़ी बुक नहीं थी, मैं कोई बड़ा साइंटिस्ट ऐसा नहीं था कि मैं कैलकुलेशन इक्वेशन करके रिसर्च करूं, बट ये जो एक्सपीरियंस था टाइम टेस्टेड, इसके कारण ये बात हम प्रूव करवा पाए। मैं इसके सारे विद्यार्थियों से बस अंत में इतना ही निवेदन करना चाहता हूं, हमारे लिए कोई काम बड़ा और छोटा नहीं होता, हम कभी कभी अपने छोटे काम से पूरी दुनिया के बड़े सवालों को एड्रेस कर सकते हैं। जो ग्लोबल सवाल हैं, जो ग्लोबल चैलेंजेस हैं, उनको हम अपनी लोकल काम से एड्रेस कर सकते हैं। यदि आप लोग करना चाहते हैं तो आएं और अपने गांव की तरफ चलें। जब हम गांव की तरफ चलेंगे तो हमारे गांव की सुख समृद्धि बढ़ेगी। धन्यवाद। जय हिंद। Fantastic, sir. Thank you, sir. Thank you. Hello. Thank you, Dr. Rajan, sir, for such an enlightening session. As we are short of time, we are going to end our program with word of thanks. I invite Ms. Achal Upadhyay, student of CODP second year, to give word of thanks. Thank you. I, Achal Upadhyay, from CODP second year, School of Social Work, believe it is my privilege to deliver a vote of thanks on this August occasion. We thank once more Sri Subramaniam, who conceptualized this lecture series by instituting the endowment fund with the noble intention of knowledge transmission for all the stakeholders of TISS, for gracing the occasion and sharing his ideas. On behalf of the Center for Community Organization and Development Practice, School of Social Work, congratulations. We extend our sincere... Very happy. Can I go ahead, sir? Shall I go ahead? On behalf of the Center for Community Organization and Development Practice, we extend our sincere gratitude to Sri Rajendra Singh, Waterman of India, for gracing this occasion as the first speaker of the lecture series. I thank Professor Shalini Bharat, Director, for her leadership and support for the program. We thank Professor Bharat, Professor Bino Paul, and Professor Bipin Jojo for presiding over the program. I thank Professor P.K. Shahjahan, Dean Academic Affairs and Professor of our Center, for taking the initiative and being in constant touch from his hospital bed to support the entire process for successful execution of the program.
I thank Sivakumar sir, Albert sir for their assistance with the live streaming. We also thank the maintenance department, dining hall, and LCH staff for their timely response and support. I thank all the student volunteers from the senior CODP who played a crucial role by providing all kinds of support for smooth execution of the program. Last but not the least, to all those who have taken time and effort to attend, we extend our heartfelt thanks. ये जो दुआएं हैं इनका अर्थ हम समझते नहीं हैं, इनको हम कैलकुलेट नहीं कर पाते, बट उनका बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है जो एक दूसरे को एनर्जी देता है, रिजुनेट करता है। तो एक बार फिर से हमारे शाहजान साहब को हमारी दुआएं कि वो जल्दी स्वस्थ होके आ जाए। थैंक यू आंसल, थैंक यू सर। दिस मार्क्स द एंड ऑफ द प्रोग्राम। Please do join us for tea and snacks outside the conference hall in the terrace. Thank you. Have a great evening.